A very happy afternoon to all the participants for today's webinar, which we have kept it on understanding the basic concepts of redevelopment, because we talk a lot about redevelopment or the self-redevelopment, which is a hot buzz in the market as far as the cooperative housing societies are concerned and as far as the real estate is concerned. This is CA Shilpa Shingare at this end, who is your host and organizer of this particular webinar. So this webinar is being organized or arranged under the banner of Windus Societies Welfare Association, that is VISWA, which is my own organization or the NGO, which we have recently launched, and I'm president of VISWA. So during this lockdown, during this corona outbreak, you know, everybody, we are sitting at home. So I thought, why not to utilize this time and why not to come forward and create this awareness campaign. So you must be finding me that I'm posting various messages or clarifying on various issues related to the, I mean, whatever issues managing committee members are facing during this COVID-19 scene. So what are the GR circulars or orders are being issued? A lot of clarification is needed, because there is no centralized machinery where the orders or the GRs or the circulars are being issued. So like, BMC is issuing one circular, TMC is issuing another circular, then police department is issuing another circular. So whatever way possible, we are trying to guide the members through my clarifications or the WhatsApp messages, through my YouTube videos. So I thought, let me also conduct the webinars wherein we can touch upon with certain programs or the topics which I thought which is very close to the heart topics for the members as such. So recently, I mean, on 23rd May, we conducted one event which was on administrator appointment of the administrator, role of the administrator, duties of the administrator, and then the recovery of outstandings in the housing societies. And the panelists were from the cooperative department. We had DDR Mhada, Rajendra Gaikwad sir, and Sitaram Rane sir, who is the Federation Chief for State Housing Federation and Thane Federation. And today's topic we are going to take is understanding the basic concepts. So this is about VISWA, and for this during this COVID-19, since this is a recently launched association, I launched it somewhere in July 2019. But just to come forward and help the doctors as such, who are our front warriors, so we have donated 50 PPE kits to the doctors of Thane Grand Medical College. And we are also doing other activities. And especially, I would like to take the name, or I would like to thank CA Vijeta, who contributed or who donated PPE for this doctor. So my thanks to Vijeta. And like a number of activities we are going to conduct under this association. We are also going to have the Zoom meetings. So you have to stay tuned to the Zoom meetings also. I'll be coming out with new topics. As far as me is concerned, you know, I'm a chartered accountant specialized in cooperatives and RERA. I was part of Ministry of Cooperation's Housing Chapter Committee also. I myself, I'm a regional council member of CA Institute, and I'm representative of Chartered Accountants of Gujarat, Goa and Maharashtra State, and I'm heading two committees, that is Committee of Public Finance and Government Financial Management, and a Grievance Committee at WRC Region. I'm also Vice Chairman of Economic and Commercial Law Committee and Commercial Advisor Committee, and I'm also Vice Chairman of Cooperative Committee at Gujarat, Maharashtra and Goa State. You can watch me on YouTube. Lot of cooperative related YouTube videos are there on my channel, which is Sahakar VISWA channel. VISWA is Windus Societies Welfare Association. So small topics have taken, and almost 35 plus YouTube videos are there on my channel, that is Sahakar VISWA channel. So anybody who wants to take benefit of that, so you can just visit that channel, and don't forget to subscribe to my channel so that you will get the update of the next upload on my channel. And I also have a blog, that is CA Shilpa Shingare Real Cooperative Info Blog. So on that blog also, I keep on posting all the latest GR circulars, notifications, and then there is a facility. I even give the clarifications on my blog, and there is a facility to put the comments or ask the query. So if you want to ask any query, you can simply log into my blog, that is CA Shilpa Shingare Real Cooperative Info Blog.
and you can put your comments there, and whenever I get time, I do respond to those comments. You can also visit my website, that is cashilpashingare.in. On that website also, I mean, you will come to know what are the professional services that we give, and then there is a query tab or there is a help desk on my website. So there also there is a facility to put forward your queries, and we do respond to the queries whatever we are receiving. Now for this today's seminar, I'm very happy that this webinar, almost 380 plus registrations are there, online registrations are there. And I also have got a few questions beforehand through the email. So the structure for the today's session we will be having is, we'll take the PPT, because today, before telling you the structure, I would like to welcome architect Mukund Godbole sir. Sir, namaskar. Godbole sir. थैंक यू. नमस्कार शिल्पा मैडम. या नमस्कार सर, आणि स्वागत आहे तुमचं आमच्या प्रोग्राम मध्ये. कारण तुमचं स्वतःच पीएमसी आहे, आणि जेव्हा रिडेव्हलपमेंट बद्दल आपण बोलतो, तर मला असं वाटलं की नो वन कॅन बी अ बेटर गाईड दॅन यू, कारण आय हर्ड यू, आय मीन बरेच सेमिनार्स मी स्वतः ऐकलेले आहे, त्याच्यामुळे आय वेलकम यू. सो इन टुडेज सेमिनार, ह्या वेबिनार मध्ये, रादर दॅन कॉलिंग इट ॲज अ सेमिनार, लेट्स कॉल इट ॲज अ वेबिनार. अँड लाईक थोडासा हिंदी मराठी आपण मिक्स करूया. इंग्लिश मध्ये मी बोलते, बट सिन्स कन्सिडरिंग द नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन अँड द पार्टिसिपेशन, इट्स अ कॉस्मो सिटी, कॉस्मोपॉलिटन सिटी, सो लेट्स यूज हिंदी मराठी अँड इंग्लिश कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल. And the structure that we will follow is like you already have shared the PPT with me also. So the sir, Godbole sir, will be going through his PPT, and then he'll be taking us through the various basic terms related to the redevelopment. Because as a layman, even though I'm a chartered accountant, and even we have launched our PMC, sir, it's Samarth project management consultant that we have launched. So through our PMC also, we are giving various consultancy related to redevelopment. So that is one thing I would like to tell you. And these basic terms, as far as possible, I mean, when we start redevelopment, so as a layman, there is always a question mark in the minds of the members, right? So when we talk about the 79A direction, following those directions, so I thought we should be conducting one webinar where we will be able to guide the members and will be able to clarify their doubts as far as these small terminologies are concerned. So you can take us through the basic concepts, you can take us through the schemes in brief for the redevelopment, and then we can speak on the self-redevelopment and the latest GR on self-redevelopment also, sir. And then I would also like to welcome Vasant Rajwade sir. Sir, ahe tumhi? Vasant Rajwade sir. Actually tanni kutlya navane join kele? Vasant Rajwade sir. Okay, let me see kutlya navane tanni join kele, mi tanna he karte, but Vasant Rajwade sir aplya baro ahe. So Vasant Rajwade sir, recently their society, they have already completed the redevelopment. It is Borivali Ashwini Society from Borivali only. So he will be sharing his success story, how they have redeveloped, what are the challenges their society has faced, and as a office bearer or as a committee member, how he or they led the this entire redevelopment. So with this, I think starting with the webinar, and I have disabled the chat right now because that disturbs the speaker also. So at the end, maybe for 10-15 minutes, we'll enable the chat, and those who want to ask the questions, they can ask the question, and whatever 3-4 questions we have got through the email, that anyway we'll deal with. So over to Godbole sir, and you can lead the session now. Thank you. Thank you, Shilpa madam. Once again, participants also, thanks for registering. Yeah, over to you sir. Yeah, शिल्पा मैडम ने बताया कि बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, तो मैं हिंदी में ही बात करना पसंद करूंगा, क्योंकि ये टेक्निकल लैंग्वेज है, तो समटाइम्स हमको इंग्लिश में बताना बहुत आसान होता है, मगर सबको हिंदी में समझाने की भी पूरी कोशिश
करूंगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल शिल्पा मैडम को और उनकी संस्था को मैं धन्यवाद दूंगा, और आज सब लोग आज आप समय निकाल के ये वेबिनार में आ गए तो आपका भी धन्यवाद। एंड आई विल डायरेक्टली जंप ऑन माय सब्जेक्ट, आई विल जस्ट शेयर माय पीपीटी। आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक मेनली मैडम ने बताया कि ये जो रीडेवलपमेंट में अलग अलग जो कॉन्सेप्ट है, जैसे कि FSI है, TDR है, प्रीमियम FSI है, तो ये सब चीजों का मतलब क्या है एग्जैक्टली? क्योंकि एक बार ऐसा हो गया, मैडम ने मुझे बताया कि एक सोसाइटी मेंबर उनके पास गई और बोली कि गिरगांव में तो हर एक को 300-300 फुट ज्यादा देते हैं, तो हमें क्यों नहीं मिलता बोरीवली में? तो सबसे पहले मैडम ने उनको वही बताया कि हर एक चीज हर एक के लिए समान नहीं होती। गिरगांव में नियम अलग है, मुंबई में अलग है, सबब में अलग है, तो ये क्या अलग है, इसमें क्या फर्क है, ये थोड़ा आज हम जान लेंगे। ओके, तो थोड़ा मेरी आज की जो पीपीटी थी वो थोड़ी सी चेंज मुझे करनी पड़ी है, क्योंकि मैडम बोली है कि जितने ज्यादा से ज्यादा टेक्निकल टर्म्स आप इसमें इन्वॉल्व करेंगे उतना लोगों को ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो पहले हम चालू करते हैं कि व्हाट इज अ फ्लोर स्पेस इंडेक्स FSI। मेरी आवाज सब तक आ रही है बराबर मैडम? हेलो सर, यू आर ऑडिबल सर, प्लीज गो अहेड। ओके, सो व्हाट इज द फ्लोर स्पेस इंडेक्स? अभी फ्लोर स्पेस इंडेक्स हम देखेंगे तो जैसे स्लाइड में दिखा है, इफ यू डिवाइड योर परमिसेबल बिल्टअप एरिया बाय योर प्लॉट एरिया, द आंसर इज फ्लोर स्पेस इंडेक्स। मगर ये थोड़ा गणित जैसा हो गया, सिंपल बोलेंगे तो फ्लोर स्पेस इंडेक्स इज अ कोशेंट और कोएफिशिएंट, जो हम प्लॉट एरिया को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको परमिसेबल बिल्टअप एरिया मिल जाता है। उदाहरण के तौर से समझो, जो सबब में जैसे एक FSI है बेस, तो एक FSI बेस है और 5,000 square foot का प्लॉट है, तो एक मल्टीप्लाइड बाय 5,000, तो 5,000 इज अवर परमिसेबल बिल्टअप एरिया, सो 1 इज अवर FSI। अभी समझो FSI 2 है, जैसे हम पहले बोलते थे कि ये नए नियम जो मुंबई DCPR आ गया, उसके पहले हम बोलते थे कि मुंबई सबब में FSI कितना है, बेस FSI 1, एक TDR, तो 2 हो गया। ओके, तो समझो ये 2 होता था तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 5,000, तो 10,000 square foot ये अपना परमिसिबल बिल्टअप होता है। तो FSI इज ए कोएफिशिएंट विच इज मल्टीप्लाइड टू योर प्लॉट एरिया टू अराइव टू योर परमिसिबल बिल्टअप एरिया। ओके, अभी आज अभी नए जो नियम आ गए इसमें अलग अलग बेनिफिट्स हमको मिल रहे। अभी ये TDR का वगैरह जो बेनिफिट है वो गए लास्ट 10-15 बरस से अपने को मिल रहा है। अभी ये TDR क्या है एग्जैक्टली? तो TDR इज अ कॉम्पनसेशन इन फॉर्म ऑफ फ्लोर स्पेस इंडेक्स फॉर अ डेवलपमेंट राइट विच शैल एंटाइटल द ओनर फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्टअप एरिया अगेंस्ट हैंडिंग ओवर द एरिया अंडर प्लॉट ऑफ लैंड विच इज अंडर वेरियस रिजर्वेशन एज पर DP प्लान। ओके, अभी आपको मालूम है कि मुंबई DCPR 2034 मंजूर हो गया, इसमें क्या हो गया, तो पूरे मुंबई में कौन से प्लॉट रेसिडेंशियल जोन में है, कौन से कमर्शियल में है, कौन से प्लॉट पे फॉर एमिनिटी सेक फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर पर्पस देर आर रिजर्वेशन ऑफ स्कूल कॉलेज प्राथमिक आरोग्य केंद्र गार्डन। ओके, ऐसे पुलिस स्टेशन है, लाइब्रेरी है, ऐसे अलग अलग जो रिजर्वेशन होते हैं, तो वो लोकेलिटी में आज जो भी डेवलपमेंट है, सो इन एडिशन टू दैट डेवलपमेंट हमको क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो वो सब समझ के डेवलपमेंट प्लान पे कुछ कुछ प्लॉट पे वो रिजर्वेशन डाल देते हैं। जैसे कि कोई भी प्लॉट इफ इट इज पार्शियली डेवलप्ड और कोई प्लॉट वेकेंट है तो समझ के लेना गवर्नमेंट उसके ऊपर रिजर्वेशन डाल देता है। तो अभी मेरे प्लॉट पे कोई स्कूल का रिजर्वेशन पड़ गया तो अभी मैं तो उसके ऊपर रेसिडेंशियल बिल्डिंग बांध नहीं सकता हूँ। तो देर आर टू ऑप्शंस। एक ऑप्शन ऐसा है कि मैं गवर्नमेंट को प्लॉट हैंडओवर करूं, जिसके बदले मुझे ये TDR मिलता है, ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट्स, और वो एक DRC सर्टिफिकेट आता है, ऐसा एक सर्टिफिकेट हमको मिलता है जिसके ऊपर लिखा होगा कि ये पोटेंशियल ऑफ सो मच स्क्वायर फीट ऑफ FSI, तो वो TDR आप मुंबई में कहीं भी बेच सकते हो। इट इज लाइक अ चलनी नोट, ठीक है?
तो ये है TDR। और जब हम हैंड ओवर करेंगे जमीन सरकार को फॉर द डेवलपमेंट ऑफ डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज, ये DRC या डेवलपमेंट राइट हमको मिल जाता है। अभी ये जो एक प्लॉट में समझो घाटकोपर में एक प्लॉट है जो डेवलपमेंट के लिए हमने हैंड ओवर किया या अकोमोडेशन रिजर्वेशन प्रिंसिपल में खुद ने डेवलप कर दिया, तो दोनों तीनों ऑप्शन है। समझो हमने सरकार को हैंड ओवर किया तो उसका DRC मिल गया, तो अभी ये DRC मैं मुलुंड में वापर सकता हूँ, मैं जुहू में वापर सकता हूँ, मैं दहीसर वापर सकता हूँ। अभी इसका एक गणित है, हर एक जहां जहां लोकेलिटी में ये प्लॉट लोकेशन है उसमें वो प्लॉट का रेडी रेकनर रेट है। ओके, तो समझो मेरा प्लॉट 5000 फुट का है और वहां रेडी रेकनर रेट 5000 रुपया स्क्वायर फुट ये लैंड रेट है, तो 5000 × 5000 ये उसकी वैल्यू हो गई। अभी मैं जा रहा हूँ समझो ये बेच रहा हूँ मुलुंड में, तो वो वैल्यू को मुलुंड के रेडी रेकनर से हम डिवाइड करते हैं लैंड से, तो वो जो एरिया मिलता है वो उसका पोटेंशियल है इफ आई एम यूजिंग दैट TDR इन मुलुंड। तो समझो ज्यादा महंगी जगह का TDR मैं सस्ती जगह पे इस्तेमाल करूंगा तो TDR का एरिया बढ़ जाता है, या मैं मुलुंड का TDR जुहू में इस्तेमाल करूं तो वो 5000 फुट का है उसकी वैल्यूएशन शायद 2500 होगी क्योंकि जुहू में वो लैंड रेट ज्यादा है। तो जो जिसकी वैल्यू है तो वैल्यू इज मोर इम्पोर्टेंट रादर दैट एरिया। तो जहां भी मैं बेचू दैट वैल्यू डिवाइडेड बाय लेडी रेकनर रेट ऑफ दैट पर्टिकुलर एरिया, जो एरिया बचेगा वो एरिया मैं वहां बेच सकता हूँ। सो दिस इज अ TDR। और एक टर्म है ये जो TDR है ये पब्लिक पर्पज के लिए, जैसे मैंने बताया गार्डन स्कूल और पब्लिक हाउसिंग अलग अलग रिजर्वेशन होते हैं, और ये फाइनल ड्राफ्ट जो DP प्लान मंजूर हो गया है उसमें दिखाया गया है। इफ यू गो ऑन MCGM वेबसाइट, BMC का मुंबई महानगर पालिका का जो वेबसाइट है उसके ऊपर जाएंगे तो उसमें पब्लिक डोमेन में ये DP शीट्स आर अवेलेबल। तो आप कहीं भी जाके आपके वार्ड की, समझो आप डी वार्ड गिरगांव में रहते हैं तो इट इज डी वार्ड, दादर में है तो इट इज जी वार्ड, तो वो वार्ड की 1, 2, 3 शीट्स अवेलेबल है, वो आप डाउनलोड करके आप देख सकते हो कि आपका प्लॉट जो है क्या रिजर्वेशन में है। ओके, तीसरा जो है वो प्रीमियम FSI। जैसे मैंने बताया कि अलग अलग FSI है, ये प्रीमियम FSI इज अवेलेबल ऑन पेमेंट ऑफ प्रीमियम टू कॉर्पोरेशन, मींस MCGM को मुंबई महानगर पालिका को हम प्रीमियम भरते हैं, हम पैसा भरते हैं उसके अगेंस्ट कॉर्पोरेशन अलाउज यू टू यूटिलाइज अ सर्टन अमाउंट ऑफ एरिया दैट इज प्रीमियम FSI। अभी ये कौन से प्लॉट पे कितना FSI मिलेगा, कितना TDR मिलेगा, कितना प्रीमियम FSI मिलेगा, ये हम आगे के टेबल में जरूर देख लेंगे। ओके, टेबल नंबर 12 इफ यू सी दी मुंबई DCPR डेवलपमेंट कंट्रोल रेगुलेशन, तो टेबल नंबर 12 में इसका गणित दिया है, मैं अभी आपको दिखा दूंगा। अभी दिस प्रीमियम FSI डिपेंड्स ऑन द विड्थ ऑफ द रोड अबटिंग योर प्लॉट। इसका मतलब है कि आपके प्लॉट के सामने जो रास्ता है, जो रास्ते से आप आपके प्लॉट में एंट्री करते हो, ओके, दैट इज कॉल्ड एज एक्सेस रोड, तो वो जो एक्सेस रोड है वो जितना चौड़ा रहेगा, मींस द विड्थ ऑफ द प्लॉट इज बिगर, यू विल गेट दीज FSIs ऑन अ लार्जर स्केल। ठीक है, अभी वो कितना मिलेगा हम देख लेते हैं। उसके बाद में और एक टर्म है फंजिबल FSI। आपको याद होगा ये जो फंजिबल FSI, ये जो आ गया जब सुबोध कुमार जी BMC के कमिश्नर थे, उसके पहले आपने देखा होगा तो फ्लावर बेड करके एक कॉन्सेप्ट था। अभी ये फ्लावर बेड क्या था, सबसे पहले हमको बालकनी मिलती थी जो अपने खोली के बाहर, जो बेडरूम है या लिविंग रूम है उसके बाहर एक ओपन बालकनी रहेगी। उसके बाद में क्या हो गया, लोगों ने वहां वो बीच की दीवार है वो गिरा दी और बाहर में खिड़कियां बना के वो बालकनी अंदर ले ली, सो एनक्लोज कर दिया बालकनी, तो कोई घर को बालकनी रही नहीं। तो ये जब ही नियम आ गया कि बालकनी एनक्लोज कर सकते हैं, तो उसके बाद बालकनी नहीं रहने के वजह से
डेवलपर लोगों ने एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया कि जो आर्किटेक्चरल फीचर आती है, एलिवेशन फीचर, ओके, जो छज्जा आता है, वो छज्जे को बालकनी ट्रीट कर दिया। तो आपके रूम के 6 इंच नीचे लेवल पे एक बालकनी होती थी, कुछ कुछ डेवलपर वो सेम लेवल पे दे देते, ओके। तो जैसा आपके बेडरूम को फ्रेंच विंडो है, आपने वो स्लाइड कर दिया, एक स्टेप बाहर गए, तो दैट यूज्ड टू बी अ फ्लावर बेड, ओके। तो जहां हम खड़े होके बाहर का नजारा देखते थे, और ये डेवलपर लोग वो बेचते थे। तो बीएमसी ने क्या सोचा कि जब भी हम उसको फ्री ऑफ एफएसआई दे रहे हैं, उसका कोई चार्ज नहीं ले रहे, मगर डेवलपर वो बेच के करोड़ों रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं, तो क्यों ना हम ही उसको मुनाफा में तब्दील कर दे। तो बीएमसी ने उसको फंजिबल एरिया करके एक टर्म ला दी और बोल दिया कि जैसे पहले 10% बालकनी हमको फ्री ऑफ एफएसआई मिलती थी, उसी तरह ये जो हमको घर के बाहर फ्लावर बेड मिलती है, आर्किटेक्चरल एलिवेशनल ट्रीटमेंट मिलती है, उसको न देके आप चाहिए तो 35% ऑफ फंजिबल एरिया ऑन योर अप्रूव्ड बिल्टअप यू कैन यूटिलाइज दिस एज फॉर्म ऑफ फंजिबल। अभी ये फंजिबल जैसे पहले जो फ्लावर बेड रहता था, मींस अनएनक्लोज्ड बालकनी के माफिक, आप वैसा भी रख सकते हो या आपके रूम में इनक्लोज कर सकते हो जैसे पहले हम बालकनी एनक्लोज करते थे। और उसके लिए उन्होंने 35% ऑफ प्रीमियम, मींस जो लैंड रेट है, उसके 35% फंजिबल चार्ज करना शुरू कर दिया है। तो इसका इनकम कॉर्पोरेशन को होना शुरू हो गया। अभी हमको जब भी रूम में बढ़ा करके वो एरिया मिल रहा है, तो आजकल कोई फ्लावर बेड नहीं बनाता है, मगर लोग बाग जो है डेवलपर है उसको रूम में ही ऐड करते हैं, और जो आपका प्योर बिल्टअप है उसके ऊपर 35% अपने को फंजिबल मिल जाता है। अभी ये जो फंजिबल है वो रीडेवलपमेंट स्कीम में जो एग्जिस्टिंग कंपोनेंट है, मींस एग्जिस्टिंग बिल्टअप एरिया, समझो आपने 50 फ्लैट है और 50 फ्लैट का जो अपना बिल्टअप एरिया है, समझो आपका 20,000 फुट बिल्टअप एरिया है, अप्रूव्ड बिल्टअप एरिया, तो वो जो 20,000 फुट अप्रूव्ड बिल्टअप एरिया है उसके ऊपर जो फंजिबल मिलेगा, इट विल बी फ्री ऑफ कॉस्ट, मींस वो अपने को मुफ्त मिलेगा, विना मूल्य मिलेगा। हाउएवर सेल बिल्टअप एरिया पे जो हम मार्केट में जो एरिया बेचते हैं, या अपना ही कोई मेंबर ज्यादा एरिया खरीदता है, तो वो जो सेल एरिया होता है उसके ऊपर जो फंजिबल मिलता है, दैट इज चार्जेबल, ओके। और वो जो फंजिबल है वो अलग अलग है, मींस रियाप कंपोनेंट, एग्जिस्टिंग पे मिलने वाला फंजिबल ये फ्री है, उसके ऊपर कोई प्रीमियम नहीं। सेल पे मिलने वाला फंजिबल है वो चार्जेबल है। दूसरी चीज, जो एग्जिस्टिंग एरिया पे जो एग्जिस्टिंग सोसाइटी मेंबर को फंजिबल मिलता है, तो डेवलपर कैन नॉट सेल दैट फॉर सेल कंपोनेंट, कि ये एग्जिस्टिंग मेंबर को ना देके हम उसको शिफ्ट करेंगे और बाहर के लोगों को बेच देंगे और उससे मुनाफा कमाएंगे, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो लोगों को ध्यान रखना है, आपके पीएमसी से बात करनी है कि जो एग्जिस्टिंग एरिया पे जो फंजिबल मिलना है वो एग्जिस्टिंग लोगों में ही बांटा जाए, वो हर एक फ्लैट में ही बांटा जाता है। मींस हम जो नक्शे मंजूर करते हैं वो समय हर एक का एक टेबल दिया जाता है कि हर एक फ्लैट का बिल्टअप एरिया कितना है, उसको फंजिबल कितना मिलता है। तो उसको जो फंजिबल मिलता है वो बाजू वाले के फ्लैट को भी ट्रांसफर नहीं होता, तो आपका फंजिबल आपके पास ही रहेगा, एंड दैट इज योर राइट। जैसे बर्थ राइट होता है वैसा रीडेवलपमेंट राइट है, दैट कैन नॉट बी सोल्ड फॉर सेल कंपोनेंट, ओके। अभी एक्सेस रोड, अभी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहले हमको जब भी 4-1 बरस पहले हमको जो एफएसआई मिलता था वो अलग था, जैसे कि मुंबई सिटी बोले तो आइलैंड सिटी, एक आसान तरीके में जहां रिक्शा जाती नहीं है, दैट इज मुंबई आइलैंड सिटी, और जहां रिक्शा जाती है वो मुंबई सबर्ब, ईस्टर्न और वेस्टर्न। तो ईस्टर्न वेस्टर्न को एफएसआई सेम था और मुंबई सिटी को अलग था। आज भी मुंबई सिटी के लिए और सबर्ब के लिए एफएसआई अलग अलग है, और उसमें भी अभी डिविजन होगी। क्या डिविजन हो गई कि आपके जो फ्रंटेज रोड समझो चौड़ा रहेगा, तो आपको
ज्यादा एफएसआई मिलेगा। आपका रोड छोटा होगा तो आपको एफएसआई, प्रीमियम एफएसआई, टीडीआर आपके प्लॉट पे जो वापरने को मिलता है वो कम मिलेगा। ओके, सो परमिसिबल एफएसआई इज रिलेटेड टू योर रोड विड्थ फेसिंग योर प्लॉट। देन मिनिमम रोड विड्थ शुड बी 9 मीटर, बोले तो 30 फुट मोटा मोटी आपका सामने का रोड ये मिनिमम 30 फुट होना चाहिए, उसके बाद ही आपको ये प्रीमियम और टीडीआर का बेनिफिट हो सकता है। ओके, अभी एमसीजीएम ने बीएमसी में एक बोला है कि समझो कहीं कहीं पुराने लेआउट है, मंजूर लेआउट पे भी छोटे छोटे रास्ते है, तो समझो 9 मीटर से छोटा रास्ता है तो बीएमसी जो एमआरटीपी में और एमएमसी एक्ट में उन्होंने एक प्रोविजन दे दी है कि अपने को पहले वार्ड ऑफिस में एप्लीकेशन करना है, देन एप्लीकेशन गोज टू ऑनरेबल कमिश्नर्स ऑफिस एंड देन सजेशन ऑब्जेक्शन आते हैं एंड देन दे विल चेक इट अप कि ये जो रास्ता है ये बड़े रोड को कनेक्टेड है कि नहीं। मींस कल को ये समझो खुदा न खास्ता ये बिल्डिंग को आग लग गई तो ये जो फायर इंजिन है उसकी मूवमेंट बराबर होगी कि नहीं, ये सब सेफ्टी मेजर्स देख के वो जो आपका छोटा रोड है लेस देन 9 मीटर्स वो 9 मीटर करते हैं, जिससे आपको 9 मीटर के रोड के मुताबिक टीडीआर, एफएसआई और प्रीमियम एफएसआई के बेनिफिट मिल सकते हैं। अभी हम देखेंगे ये जो टेबल है, जो टेबल नंबर 12 का मैंने जिक्र किया कि हमको प्लॉट पे कितना टीडीआर मिलेगा, कितना जोनल एफएसआई मिलेगा और कितना प्रीमियम एफएसआई मिलेगा। इफ यू सी दिस दिस टेबल टॉक्स अबाउट योर आइलैंड सिटी, आइलैंड सिटी बोले तो कौन सी जहां रिक्शा नहीं जाती, या सायन तक और माहिम तक साउथ मुंबई से लेके। ओके, इसमें जो रीडेवलपमेंट स्कीम्स है जैसे पुरानी चौल है 50, 60, 70, 80 बरस की, इसको 33(7) के अंडर रीडेवलप किया जाता है, उसके नियम अलग है, उसमें एफएसआई अलग है। पर कोई एक खाली प्लॉट है या किसी की बिल्डिंग है उसको गिरा या कोई नई इमारत करनी है तो उसको ये बेनिफिट है। तो आइलैंड सिटी में जहां प्लॉट का रोड 9 मीटर से कम है, जोनल बेसिक एफएसआई इज 1.33, नो टीडीआर, नो प्रीमियम एफएसआई। बट इफ द प्लॉट अबट्स टू द रोड विड्थ ऑफ 9 मीटर अप टू 12 मीटर तो बेस एफएसआई ये 1.33 प्लस 0.5 ऑफ योर प्रीमियम एफएसआई, मींस जितना प्लॉट होगा मल्टीप्लाइड बाय 0.5 जो मिलेगा दैट विल बी योर प्रीमियम एफएसआई का परमिसिबल बिल्टअप। एंड देन 0.17 एज टीडीआर, मींस 0.17 मल्टीप्लाइड बाय योर प्लॉट एरिया जो आएगा उतना टीडीआर आप आपके प्लॉट पे लोड कर सकते हो, जिसकी टोटल है 2, मींस टोटल प्लॉट आपका 5,000 फुट है तो आप 10,000 फुट बांध सकते हो। ओवर एंड अबव 2 FSI यू विल गेट दी फंजिबल, और जैसे रोड विड्थ बढ़ती जाएगी योर टोटल लिमिट वुड बी 2.4, 2.7 एंड 3। अभी हम सबब का देख लेंगे, तो सबब में समझो सेकंड रो हम देख लेंगे जहां रोड विड्थ 9 मीटर से 12 मीटर तक है, वहां जोनल बेस एफएसआई इज 1, प्रीमियम एफएसआई इज 0.5, एडमिसिबल टीडीआर इज 0.5, तो टोटल हो गया 2, और 35% हमको फंजिबल एफएसआई मिलता है तो 2 एफएसआई पे 35 प्लस 35 सो 0.7, 70%, सो इट कम्स टू 2.7। तो आपका 10,000 स्क्वायर फुट का प्लॉट है तो आपको 27,000 फुट ये आपको टोटल फंजिबल पकड़ के, प्रीमियम एफएसआई पकड़ के, टीडीआर पकड़ के आपको ये परमिसिबल बिल्टअप एरिया मिल जाएगा। अभी आपका प्लॉट विड्थ जो रोड विड्थ है वो बढ़ेगी, समझो 12 से 18 मीटर जाएगी तो 2.2 प्लस 35% फंजिबल, 18 मीटर टू 27 दैट इज 2.4 एंड 27 मीटर एंड अबव जैसे 90 फीट रोड है, बहुत सारे लिंक रोड वैसे ये जो आपके वेस्टर्न सबब में है या सेंट्रल सबब में मुलुंड में है 90 फीट रोड, तो उसके लिए आपको एफएसआई मिलेगा 2.5 प्लस 35% फंजिबल। ओके, अभी रीडेवलपमेंट स्कीम्स जो अलग अलग रीडेवलपमेंट में आती है तो इसमें आपको एक अलग का एक सेक्शन करे के
एक वेबिनार होगा ऐसे मैडम ने मुझे बताया, तो ये मैं थोड़ा आगे स्लाइड कर रहा हूँ। तो एक सिंपल तरीके मैं आपको बता देता हूँ, जो भी माड़ा के लैंड्स है, माड़ा प्लॉट्स है, जैसे आपको बताऊं कि जेबी नगर है, वहां माड़ा के बाजू में डीएन नगर है, बाद में सेंट्रल सबअर्ब में आप देखेंगे तो कन्नमवार नगर है, नायडू कॉलोनी है, तो जो माड़ा के जमीन पे जो रीडेवलपमेंट है दैट इज 33(5) स्कीम के अंडर आता है, जिसके रीडेवलपमेंट एफएसआई गणित अलग है। जैसे गिरगांव में पुरानी चॉल्स है जिसको माड़ा का सेस है, वो माड़ा के सेस जो है इसको 33(7) है, तो 33(7A, 33(7B या अलग अलग स्कीम्स है जो टेनेंटेड प्रॉपर्टीज एंड नॉन टेनेंटेड प्रॉपर्टीज को लग जाता है। 33(7B सबब को भी लागू हो जाएगा। 33(9) इज अ क्लस्टर, 33(10) इज स्लम। तो उसके लिए एक अलग वेबिनार मैडम अरेंज करने वाली है जिसमें हर एक के डिटेल्स, एफएसआई क्या होता है, कैसा होता है, तो आपको भी समझ में आएगा कि आपके प्लॉट के लिए कौन सी स्कीम इस्तेमाल करनी चाहिए। अभी आगे चल के हम देखेंगे कि जब भी हम रीडेवलप करते हैं, तो जब भी आप कोई भी आर्किटेक्ट टीएमसी अपॉइंट करते हो, तो सबसे पहले उसका काम है आपके प्लॉट की कुंडली तपासना। एक जो स्टेटस रिपोर्ट होता है, तो इट इज हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रिपेयर अ स्टेटस रिपोर्ट। नाउ व्हाट ऑल कम्स इनटू स्टेटस रिपोर्ट, योर लीगल एंड टेक्निकल थिंग्स। तो सबसे पहले हमको पता होना चाहिए ये टेक्निकल टर्म्स कि आपके प्लॉट के ओनर हो क्या, प्रॉपर्टी कार्ड जिसको पीआर कार्ड बोलते हैं उसके ऊपर आपका नाम दाखिल है कि नहीं। अभी जो पीआर कार्ड है वो तहसील ऑफिस में, जैसे ओल्ड कस्टम हाउस है या मुलुंड में एक ऑफिस है, सांताक्रूज में एक ऑफिस है, तो वहां हमको ये पीआर कार्ड मिल जाता है जिसमें आपका जो सिटी सर्वे नंबर है, जो नेक्स्ट इज सिटी सर्वे प्लान। तो मुंबई की पूरी जमीन जो है इट इज डिवाइडेड अंडर कैडस्ट्रल सर्वे नंबर और सिटी सर्वे नंबर हर एक को दिए हुए है। सो यू कैन आइडेंटिफाई योर प्लॉट हैज सिटी सर्वे नंबर से 2005/1 part। अभी वन पार्ट बोले तो क्या है कि वो जो सिटी सर्वे नंबर है, जब भी उसका सब डिविजन होता है, जैसे दो भाई है, वो भाई दो भाई लोगों ने वो उनका जो प्लॉट है समझो 10,000 feet का, वो डिवाइड कर दिया, तो एक भाई को 5,000 मिल गया, एक भाई को 5,000 मिल गया, तो सेम सिटी सर्वे नंबर को हिस्सा पड़ जाता है, तो हिस्सा नंबर 1, हिस्सा नंबर 2, सो दैट इज कॉल्ड एज सिटी सर्वे नंबर। और वो जो नक्शे में दिखाया जाता है उसको बोलते हैं सिटी सर्वे प्लान। तो वो जो तहसील कार्यालय होता है, सिटी सर्वे ऑफिस होता है, वहां जाके हमको प्रॉपर्टी कार्ड और सिटी सर्वे स्केच निकालना है। प्रॉपर्टी कार्ड में और भी क्या लिखा हुआ है, नेम ऑफ द ओनर, उसमें और भी लिखा होता है कि पहले उसकी वो जमीन किसके नाम की थी, सो समटाइम्स डिटेल्स भी आते हैं कि उसकी चेन ऑफ ओनरशिप क्या है। थर्ड थिंग इज योर प्लॉट एरिया इन फिगर्स एंड इन वर्ड्स, तो ये होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी गवर्नमेंट ने ये सब ऑनलाइन किया हुआ है, तो इफ यू गो ऑन दी वेबसाइट पुट योर सिटी सर्वे नंबर यू कैन चेक योर प्रॉपर्टी कार्ड, ये तो वेरी 2-3 हज़ार रुपया उसको भरना पड़ता है ऑनलाइन फीस, और आप घर बैठे वो ले सकते हैं, जिसके वजह से ये जो पैसा खाने की चीज बुरी आदत थी अपने यहाँ, ये अभी कम हो रही है। अंडर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ऑल दीज थिंग्स आर गेटिंग सिंपलर एंड सिंपलर। उसके बाद में डीपी रिमार्क, डीपी रिमार्क मीन्स डेवलपमेंट प्लान रिमार्क। अभी ये क्या होता है, तो आपके प्लॉट में जो डेवलपमेंट रिमार्क है, आपका प्लॉट रेसिडेंशियल जोन है या कमर्शियल जोन है, कि आपके प्लॉट पे कोई समझो बड़ा प्लॉट है और कुछ खाली जगह है, तो उसके ऊपर कभी कभी गार्डन या प्लेग्राउंड का रिजर्वेशन पड़ता है। तो बिफोर गोइंग फॉर प्रोजेक्ट रिपोर्ट और बिफोर गोइंग फॉर सबमिशन ऑफ प्लान्स टू बीएमसी, हमको ये सब रिमार्क्स चेक है। उसके बाद में इंस्पेक्शन एक्सट्रैक्ट है, रोड लाइन रिमार्क है। अभी रोड लाइन रिमार्क में आपका जो रोड है आपके सामने का, वो समझो 9 मीटर पहले था, अभी समझो उसको वाइडनिंग दिया है कि रोड बड़े होने चाहिए, समझो 12 मीटर कर दिया है, तो 3 मीटर मैंने 10 फुट उसको चौड़ा करना है, ओके, रोड वाइडनिंग में आगे चल के वो रोड बड़ा हो जाएगा, तो 5 फुट आपके प्लॉट में जाएगा या 5 फुट सामने वाले के प्लॉट में जाएगा, मगर एग्जैक्टली कितना आपके प्लॉट से जा रहा है, कितना सामने वाले से प्लॉट से जा रहा है,
ये रोड लाइन रिमार्क में हमको पता चलता है। वैसे ट्रैफिक रिमार्क भी लेना पड़ता है, उसमें भी ये डिटेल्स आपको समझते हैं। इफ यू सी द डीपी रिमार्क ऑल्सो या डीपी शीट में, तो उसमें भी आप लेके रोड पे वो जो रोड है आपकी चौड़ाई वो भी लिखी रहती है, ठीक है। देन आपको लगता है कि पुराना जो एग्जिस्टिंग आपकी इमारत है उसके अप्रूव्ड प्लान्स अपने को चाहिए, ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट चाहिए। अप्रूव्ड प्लान्स मींस जो भी 30 वर्ष पहले आपके जो बिल्डिंग बांधी थी तो उसके कुछ अप्रूव्ड प्लान हो सकेंगे। समझो ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज रहेंगी तो प्लान होने के चांसेस ज्यादा है, समझो 80-100 वर्ष की चाल है तो प्लान मिलेंगे नहीं, ओके। तो वो जो सैंक्शनड अप्रूव्ड प्लान है हमको वो चाहिए। क्यों चाहिए? तो उसमें हर एक फ्लैट का बिल्टअप एरिया वर्किंग करना है। क्यों? क्योंकि तो उसके ऊपर अपने को फंजिबल FSI 35% फ्री मिलता है, उसके लिए ये अप्रूव्ड प्लान होने बहुत जरूरी है। उसके बाद में ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट, अब ये ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट के साथ में वो आपके अप्रूव्ड प्लान होते हैं, तो ये दोनों चीजें होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओनरशिप डॉक्यूमेंट प्रूफ, जो कन्वेंस डीड है, तो जो डीड है उसके कागज है उसमें भी बहुत सारे डिटेल्स है, जैसे नीचे इंडेक्स 2 लिखा है, दैट इज ऑल्सो देयर। बाद में हमको लिस्ट ऑफ सोसाइटी मेंबर्स, नाउ दिस इज टू बी अप्रूव्ड बाय द सेक्रेटरी, ओके। एज पर योर शेयर सर्टिफिकेट, शेयर सर्टिफिकेट आपको सबको मालूम है दैट इज अवर ओनरशिप, क्योंकि हर एक आदमी सोसाइटी में ओनर है, को ओनर है सोसाइटी प्रॉपर्टी का, तो शेयर सर्टिफिकेट। और हर एक के फ्लैट और शॉप है तो उसका कार्पेट एरिया लिस्ट, क्योंकि बेस्ड ऑन दैट आपको एडिशनल एरिया जो फ्री मिलने वाला है वो मिलता है। और इंडेक्स टू क्या है? तो इंडेक्स टू जब ही कन्वेंस डीड होता है, तो कन्वेंस डीड होने के बाद या कोई भी ट्रांजैक्शन होता है, ओनर जो भी एक वेंडर है, सेलर ने परचेसर को दे दिया, वो कितना एरिया दिया, कितना रुपए में बेचा, कौन से दिन डॉक्यूमेंट रजिस्टर हो गया, ये सब डिटेल इंडेक्स टू में आता है। और इंडेक्स टू और वो कन्वेंस की कॉपी जब भी आप सिटी सर्वे ऑफिस में देते हैं तभी प्रॉपर्टी कार्ड पे सोसाइटी का नाम चढ़ता है। सो दीज आर दी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, हम कोई भी पहली चीज चालू करते हैं। अभी इसके बाद में क्या है? तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट। अभी प्रोजेक्ट रिपोर्ट में क्या क्या रहता है? तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट में बेसिकली FSI कैलकुलेशन 3 टाइप्स आर देयर। फर्स्ट इज FSI कैलकुलेशन, जिसमें आपका एग्जिस्टिंग प्लॉट कितना है। उसके बाद में डिडक्शंस रहते हैं, मींस जैसे मैंने अभी आपको बताया कि रोड वाइडनिंग है, तो समझो आपके रोड में 5 फुट का प्लॉट जा रहा है, विड्थ ऑफ द प्लॉट, और लेंथ ऑफ द प्लॉट समझो आपकी 100 फीट है, तो 100 × 5, सो 500 फीट इज अ डिडक्शन फ्रॉम योर प्लॉट, मींस ग्रॉस प्लॉट में से ये 500 फुट कम हो जाएंगे। और क्या क्या कम होता है? तो और समझो अपना प्लॉट समझो बड़ा है, तो RG दैट इज रिक्रिएशन ग्राउंड, मींस एक कुछ एरिया 10% 15% उसका टेबल है, आप बायलॉज का बुक जो DCPR का बुक है उसमें जाएंगे तो उसमें टेबल दिया है कि कितने प्लॉट को कितना एरिया जाएगा, सो दैट इज डिडक्टेड, मींस अपने प्लॉट से वो एरिया कम हो जाता है। तो कम होने के बाद जो बचता है दैट इज योर नेट प्लॉट, बैलेंस प्लॉट। मैं बहुत सारी टेक्निकल चीज में नहीं जा रहा हूं क्योंकि वो कॉमन मैन को समझने में थोड़ी डिफिकल्टी होगी। तो जो भी ग्रॉस प्लॉट है उसमें से ये डिडक्शन हो जाते हैं, तो नेट प्लॉट आता है। और उसके बाद में जो भी ये FSI अपने को मिल रहा है, ओके, ये जो बेस FSI प्लस TDR प्लस प्रीमियम FSI, ये जो सब मिलता है उसका गणित आएगा। उसके बाद में जो आपका एग्जिस्टिंग बिल्टअप एरिया है, जो एग्जिस्टिंग सोसाइटी मेंबर का, उसका अपने को टेबल देना पड़ता है, और टेबल के हिसाब से देन यू विल गेट योर फ्री फंजिबल एरिया एंड फंजिबल एरिया अगेंस्ट प्रीमियम, उसका टेबल देना पड़ता है, ठीक है। तो ये गणित अपने को दे देंगे तो हमको समझेगा कि हम कितना बेनिफिट जो है एक एक पकड़ के चल के कि सोसाइटी मेंबर को देना है, कितना सेल को देना है। एंड देन द सेकंड पार्ट कम्स एज द रेवेन्यू। तो रेवेन्यू में जो आपको बिल्टअप एरिया बेचने को बच रहा है उसका अपने को रेरा कार्पेट एरिया वर्कआउट करना है। समझो आपके प्लान्स रेडी है, आपने इंटरनली अप्रूव किए हुए है, तो देन प्लान से हम रेरा कार्पेट एरिया
क्योंकि आजकल कोई भी फ्लैट है वो रेरा कार्पेट एरिया से बेचा जाता है, ठीक है, दिस इज द रूल। इसीलिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट में भी रेरा कार्पेट हिसाब से जो वहां प्रिवेलिंग रेट चल रहा है मार्केट रेट बेचने को, ओके, इफ इट इज दादर, दादर में समझो रेट 40,000 रुपये से 45,000 रुपया पर स्क्वायर फीट ऑन रेरा कार्पेट जा रहा है, तो आप जितना रेरा कार्पेट फ्लैट का है मल्टीप्लाइड बाय रेट सो दैट यू विल गेट द रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू। ओके, अभी रेरा कार्पेट क्या है, अभी हमको मालूम है कि कार्पेट एरिया, जैसे इफ यू पहले डेफिनेशन क्या थी मोफा में, जो पुराना कायदा था महाराष्ट्र फ्लैट ओनर्स एक्ट, उसमें क्या था कायदा कि कार्पेट एरिया जो है वो कार्पेट एरिया, जैसे कि हम कोई भी फ्लैट में, ओके, कोई भी फ्लैट में हम कार्पेट ले करेंगे तो जो कार्पेट एरिया आएगा वो हमारा फ्लैट का कार्पेट है, या दीवार के अंदर अंदर का जो एरिया आता था, समझो अपनी लिविंग रूम 10 फुट बाय 17 फुट है तो 170 फुट ये आपका लिविंग रूम का कार्पेट होता था, ओके। एज पर रेरा द रूल्स आर डिफरेंट, बाहर की जो वॉल है एक्सटर्नल वॉल वो गिनी नहीं जाती, मगर इंटरनल वॉल रेरा कार्पेट एरिया में गिनी जाती है। मींस अभी दो रूम के अंदर समझो लिविंग रूम का आपका कार्पेट 170 है और किचन का कार्पेट है आपका 100 फुट, तो हो गया 270, और उसके बीच में 10 फुट बाय 6 इंच मीन्स 0.5 वो समझो दीवार है, तो उसका भी 5 स्क्वायर फुट वॉल का एरिया आपके रेरा कार्पेट में ऐड होगा, ठीक है। तो प्योर कार्पेट में इंटरनल वॉल्स ऐड करेंगे, उसका एरिया ऐड करेंगे तो जो मिलता है दैट इज योर रेरा कार्पेट एरिया। रेरा कार्पेट एरिया इज डिफाइंड एज द कार्पेट एरिया एक्सक्लूडिंग एक्सटर्नल वॉल एरिया बट इंक्लूडिंग योर इंटरनल वॉल एरिया, समझ गए। तो ये गणित होता है पहले बिल्टअप एरिया स्टेटमेंट, देन रेरा कार्पेट मल्टीप्लाइड बाय योर मार्केट रेट, मिल गया रेवेन्यू, एंड देन इंपॉर्टेंट चीज इज योर टोटल एक्सपेंडिचर। अभी क्या है वेरियस एक्सपेंडिचर, तो सबसे पहले अपने दिमाग में क्या आता है, सो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन, ध्यान में रखना कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन इज ऑलवेज काउंटेड ऑन कंस्ट्रक्शन एरिया, जो आपके छज्जे है, ओके, स्टेयरकेस है, स्टिल्ट एरिया है, पार्किंग है, लिफ्ट मशीन रूम है, ये सब टोटल होने के बाद जो एरिया आता है मल्टीप्लाइड बाय योर कंस्ट्रक्शन रेट इज योर कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन। देन व्हाट, अप्रूवल चार्जेस, अप्रूवल चार्ज में क्या क्या आता है, तो सॉरी डेवलपमेंट चार्जेस है, स्क्रूटिनी फी है, सिक्योरिटी डिपॉजिट है, डेब्रिज डिपॉजिट्स है, बाद में स्टेयरकेस एरिया जो है वो बेसिकली एफएसआई में काउंट होता है, मगर हम प्रीमियम भर के उसको फ्री ऑफ एफएसआई करते हैं, उसके लिए जो भी हम कंसेशंस लेते हैं उसके लिए फाइल जाती है ऑनरेबल कमिश्नर साहब के ऑफिस में, एंड देन दे विल गिव अस द कंसेशन। तो ये स्टेयरकेस एरिया लिफ्ट एरिया जो है हमको फ्री ऑफ एफएसआई मिलता है, ओके, तो वो पैसा भरना पड़ता है। देन फंजिबल एफएसआई है, तो फंजिबल एफएसआई ऑन सेल कंपोनेंट दैट वी हैव टू पे चार्जेस, ओके, तो ये सब है दैट इज योर अप्रूवल चार्जेस। देन जब भी आप शिफ्ट होते हो, मींस जब भी आपकी इमारत गिराते हैं और शिफ्ट होते हैं आप टेम्पररी अल्टरनेट अकोमोडेशन में, टेम्पररी अल्टरनेट अकोमोडेशन बोले तो जो आप भाड़े के घर में शिफ्ट होते हो आपकी एग्जिस्टिंग इमारत डिमोलिशन होने के बाद, उसको टेम्पररी अल्टरनेट अकोमोडेशन बोलते हैं, एंड अल्टरनेट अकोमोडेशन, ओके, जिसको परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन बोलते हैं, PAA, दैट मींस जब भी इमारत सक्सेसफुली रीडेवलप होती है और आप भाड़े का घर छोड़ के आपके खुद के नए घर में आते हो, वो जो नया घर होता है आपका रीडेवलपमेंट होने के बाद, दैट इज अ परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन गिवन टू यू अगेंस्ट योर एग्जिस्टिंग ओल्ड रेसिडेंशियल फ्लैट, ओके। तो ये जो परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन जो भी आपको इमारत में मिलता है, तो फॉर दैट टाइम बिंग आप भाड़े के घर में रहते हो तो उसके लिए आपको रेंट दिया जाता है पर मंथ। बाद में जो दलाल है जो आपको ये घर ढूंढ के देता है भाड़े का, उसको ब्रोकरेज दिया जाता है, देन कॉर्पस फंड दिया जाता है। नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ कॉर्पस फंड, तो कॉर्पस फंड की डेफिनेशन पहले आ गई,
जब गिरगांव की जूनी चाल थी तो उसमें बहुत इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन लोग भी रहते थे। अभी वहां बहुत पैसे वाला सोने का व्यापारी भी रहता था, और जो सीढ़ी के नीचे छोटी गोली है और काम घरेलू काम करने वाला नौकर भी रहता था। अभी इमारत गिराने के बाद जब नई इमारत होती है तो नए इमारत का जो प्रॉपर्टी टैक्स है, मेंटेनेंस है, वो बहुत बढ़ता है। तो अभी वो गरीब लोगों को परवड़ेगा क्या? तो वो नहीं परवड़ेगा। इसके लिए एक फंड क्रिएट किया जाता है, जो फंड इफ यू कीप इन बैंक एज एफडी और इफ यू इन्वेस्ट इन एनी ऑप्शन, तो उसका जो आपको हर महीने का ब्याज मिले, वो ब्याज में से जो वाड़िव मेंटेनेंस चार्जेस है वो आप भर सको। दैट वॉज द डेफिनेशन ऑफ कॉर्पस फंड। ओके, तो ये जो कॉर्पस फंड है, दूसरी चीज जो डेवलपमेंट एग्रीमेंट हम डेवलपर के साथ करते हैं, तो व्हाट इज डेवलपमेंट एग्रीमेंट? तो जब भी हम रीडेवलपमेंट में कोई डेवलपर सिलेक्ट करते हैं, तो डेवलपर सिलेक्ट होने के बाद एग्रीमेंट करते हैं। ये जो डेवलपमेंट एग्रीमेंट है उसको विकासन के हम हक देते हैं, डेवलपमेंट राइट्स डेवलपर को देते हैं, वेयर बाय द डेवलपर डिमोलिशेस द बिल्डिंग, प्रपोजेस न्यू बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्ट्स योर फ्लैट्स। तो वो डेवलपमेंट एग्रीमेंट पे गवर्नमेंट को हमको स्टैम्प ड्यूटी भरनी पड़ती है, गवर्नमेंट को हमको रजिस्ट्रेशन चार्ज भरना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन चार्ज इज 1% और 30,000, विच एवर इज मोर, और अमेरिका में आज 6% इज द स्टैम्प ड्यूटी ऑन द डेवलपमेंट एग्रीमेंट। उसका गणित अलग है, तो बड़ा गणित है, तो वो भरना पड़ता है। तो ये सब टोटल करेंगे, यू विल अराइव टू अ ग्रॉस एक्सपेंडिचर एंड देन वी विल एड द इंटरेस्ट कंपोनेंट। आज के तारीख में रेरा के नियम के अनुसार कोई भी डेवलपर ये रेरा का रजिस्ट्रेशन होने से पहले फ्लैट बेच नहीं सकता है। दैट मीन्स जब तक वो नक्शे महानगर पालिका से मंजूर नहीं करता और उसके बाद रेरा रजिस्ट्रेशन नहीं करता प्रोजेक्ट, वो बेच नहीं सकता। ठीक है, तो उसके लिए उसके खुद के फंड्स इस्तेमाल करना है, इसीलिए ही नीड्स टू काउंट द इंटरेस्ट। अब ये इंटरेस्ट के साथ एक्सपेंडिचर माइनस करेंगे, बचा हुआ ग्रॉस प्रॉफिट है। ओके, एंड देन देयर विल बी अ परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन। इफ द ग्रॉस प्रॉफिट इज ऑन हायर साइड, देन वी ट्राई टू गिव मोर बेनिफिट टू सोसाइटी एंड मेक द विन विन सिचुएशन। ओके, अभी ये जो पूरा प्रोजेक्ट है, तो इसका मैंने ये आपको बता दिया क्या होता है। अभी थोड़ा ये मैं शेयर बंद करूंगा, क्योंकि कुछ अलग अलग जो चीजें आपको बतानी है तो वो बता देता हूँ। अभी क्या है कि इसके बाद में जब ये रीडेवलपमेंट चालू हो जाता है, कोई भी अपना प्रोजेक्ट है, रीडेवलपमेंट हम डेवलपर को दे देते हैं, डेवलपर को जब हम ये काम दे देंगे, तो डेवलपर सिलेक्ट करने के लिए हमको टेंडर डॉक्यूमेंट बनाना पड़ता है और उसकी न्यूज़पेपर में एड देनी पड़ती है एज पर 79A। अभी 79A में जो एड देनी पड़ती है, तो दो कम से कम न्यूज़पेपर में प्रेफरेबली हम एड दे देंगे। अभी एड देने में जो टेंडर डॉक्यूमेंट बनता है, उसमें सबसे पहले रहती है टेंडर नोटिस के बाबा ऑन बिहाफ, और वो जो सोसाइटी आइदर देती है और पीएमसी देता है, ऑन बिहाफ ऑफ माय क्लाइंट I give the tender notice of redevelopment for the plot having so and so plot area with so and so members situated at so and so area. तो ये tender notice होगी, ये newspaper ad होगी। दूसरी जो main tender notice है, उसमें पूरे technical details दिए जाते हैं। Technical details में क्या क्या आएगा? आन में आपका जो reservation क्या है वो आएगा, रोड विड्थ क्या है वो आएगी, हाउ मेनी सोसाइटी मेंबर्स वो आएंगे, सोसाइटी मेंबर ने कितना एरिया ऑक्यूपाई किया हुआ है वो आएगा। मींस हम अपने प्लॉट की पूरी कुंडली ये अपना जो टेंडर नोटिस है उसमें दे देंगे। क्योंकि डेवलपर विल बी इन पोजीशन टू प्रिपेयर हिज ओन प्रोजेक्ट रिपोर्ट ओन फिजिबिलिटी अकॉर्डिंगली, वो आपके जो टेंडर है उसमें वो ऑफर भर सकेगा। ठीक है, उसके बाद में एक मेथोडोलॉजी आती है। अभी हर एक आर्किटेक्ट पीएमसी की टेंडर की सिस्टम अलग होती है, ये मेरी सिस्टम है मेथोडोलॉजी की, जिसमें हम लिख देते हैं कि डेवलपर ने टेंडर भरने के बाद डेवलपर सिलेक्ट होने तक
उसकी प्रोसेस क्या रहेगी, व्हाट विल बी द प्रोसेस। जैसे हम निगोसिएशन करेंगे तो डेवलपर को मीटिंग को हमारे सोसाइटी में बुलाएंगे, वन टू वन मीटिंग होगी, डेवलपर को उसकी कंपनी प्रोफाइल एक्सप्लेन करने के लिए, एक प्रोफाइल दिखाने के लिए एक मीटिंग होगी, देन देयर विल बी अ मीटिंग टू सी हिज कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स, साइट विजिट्स करेंगे कि इसके कंप्लीट हुए काम अच्छे है या क्वालिटी खराब है, ये हम सब देखेंगे, ओके ये सब आएगा। देन देयर विल बी टेक्नो लीगल एंड कमर्शियल टर्म्स। अभी लीगल में क्या क्या आएगा कि जैसे फोर्स मेजर आज अभी आ गया, कि ये फोर्स मेजर क्या होता है कि जैसे गॉड्स मींस हमारे आउट ऑफ कंट्रोल सिचुएशन, जैसे कि कोविड आ गया अभी, नाउ दिस इज आउट ऑफ कंट्रोल ऑफ एनी डेवलपर, या कोई भूकंप आता है या कोई महापूर आता है, इतना बारिश आता है कि काम बंद पड़ गया है, नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ बिल्डिंग मटीरियल्स, सो इट इज कॉल्ड एज अ फोर्स मेजर। तो ये फोर्स मेजर आएगा जिसे डेवलपर को जो हमने कंस्ट्रक्शन का पीरियड दिया वो हम बढ़ा के दे देंगे। अभी ये कोविड के बैकग्राउंड पे ये रेरा ने, अथॉरिटी ने डेवलपर्स को ऑलरेडी समय सीमा बढ़ा के दे दी है। दूसरा क्या रहता है, पेनल्टी क्लॉज है, टाइम पीरियड है। अभी समझो उसने हमको दिए गए टाइम में नहीं दिया तो देयर विल बी पेनल्टी क्लॉज। रेरा जो कायदा है वो इम्प्लीमेंट हो सकता है, उसके सब नियम जो है वो उसमें आएंगे। टेक्निकल टर्म्स में क्या आएगा, तो टेक्निकल टर्म्स में ऑल एमिनिटीज आएंगे, स्पेसिफिकेशंस आएंगे, जैसे कि हम कौन सी टाइल इस्तेमाल करेंगे, कौन से नल इस्तेमाल करेंगे, इलेक्ट्रिक वायर कौन से कंपनी की आएगी, ब्रांड स्पेसिफिकेशंस। और ऐसे नहीं कि अच्छे मींस अच्छे ब्रांड का हम आपको प्लम्बिंग फिक्चर देंगे, नो। इफ यू आर यूजिंग जगवार तो जगवार लिखो, इफ यू आर यूजिंग अथेना सीरीज तो अथेना सीरीज लिखो। ये सब टेक्निकल चीजें उसमें आती है। और उसके बाद में देयर विल बी अ फॉर्म टेक्निकल जिसमें डेवलपर की खुद की इंफॉर्मेशन उसमें लिखी जाती है, और डेवलपर का पूरा प्रोफाइल, उसके डिटेल्स, उसके बैलेंस शीट्स, उसने किए हुए काम, वो आपको कितना एरिया देगा, रेंट कितना देगा, कॉर्पस कितना देगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये आपका, और बाद में डिक्लेरेशन आएगा, तो ये आपका टेंडर हो जाएगा। अभी इसके बाद आप डेवलपर को अपॉइंट करोगे। अभी डेवलपर को अपॉइंट करने के बाद डेवलपमेंट एग्रीमेंट है। अभी डेवलपमेंट एग्रीमेंट में भी कुछ टेक्निकल टर्म्स है, जैसे कि प्रीएम्बल। प्रीएम्बल बोले तो सबसे पहले लिखा जाता है कि आपके प्लॉट की हिस्ट्री, मींस हु वाज द अर्लियर ओनर, जिससे आपने, जो आपके ओरिजिनल डेवलपर ने बिल्डिंग खरीदी, और उसके बाद में ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होने के बाद आपके सोसाइटी के नाम वो कर दी, क्योंकि आप लोगों ने वो फ्लैट बेच दिया, और उसके बाद वो टाइटल अभी सोसाइटी के नाम आ गया। अभी समझो पुराने डेवलपर ने कन्वेंस आपको नहीं दिया है और आपने डीम कन्वेंस में ले लिया है, तो वो डीम कन्वेंस का भी वहां जिक्र होगा कि सोसाइटी ने डीम कन्वेंस को ये तारीख को अप्लाई किया और ये तारीख को अप्रूवल आ गया और डीम कन्वेंस वॉज रजिस्टर्ड ऑन सो एंड सो डेट। ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड एज अ प्रीएम्बल ऑफ द डेवलपमेंट एग्रीमेंट। So we give all the legal background of our plot and our building. उसके बाद में क्या आता है, उसके बाद में information आएगी your 79A process की, जो आपने 79A के under, जो MCX Act, महाराष्ट्र Cooperative Act जो है, उसके under redevelopment process आप करते हो, उसके detail आएंगे कि बाबा हमने ये architect PMC appoint किया, ये project report मंजूर किया, इस दिन हमने special general body ले ली, और जो डेप्यूटी रजिस्ट्रार की उपस्थिति में हमने डेवलपर को अपॉइंट कर दिया और उन्होंने ये ऑर्डर दे दिए, एंड देन उसके हिसाब से जो उसकी फाइनल कमर्शियल ऑफर है उसके हिसाब से अभी ये दोनों पार्टी में, पार्टी वन जो लिख के ले रहा है जो सोसाइटी, और पार्टी टू इज द डेवलपर, तो ये दो पार्टी है अभी, इनके बीच में जो भी टर्म्स कंडीशंस है आर रिटन एंड रिकॉर्डेड एज बिलो। तो उसके बाद में हर एक का पहले स्कोप ऑफ वर्क लिखा जाता है, हर एक की रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखी जाती है, उसके बाद में डेवलपर आपको कमर्शियल टर्म्स, पूरे एक के बाद एक कमर्शियल टर्म्स आए, आपको वो कितना एरिया दे देगा एडिशनल, कितना रेंट दे देगा, कितना कॉर्पस दे देगा, ओके ये सब टेक्नो कमर्शियल लीगल चीजें पूरी उसमें आ जाती है। एंड देन इन द इवेंचुअलिटी जैसे कोविड हो गया तो क्या होगा, डेवलपर ने जैसे फोर्स मेजोर है तो उसकी
लीगल टर्म्स मेंशन की जाएगी, और समझो डेवलपर ने दिए हुए टाइम में काम नहीं कंप्लीट किया है तो उसको एक ग्रेस पीरियड देते 6 महीने का, अभी उसमें भी नहीं होगा तो देन वी कैन स्टार्ट प्रोसेस ऑफ पुटिंग पेनल्टी। ओके, तो देर आर अदर थिंग्स जो उसमें आएगी। देन उसके बाद में आते हैं एनेक्सर्स। एनेक्सर्स में योर प्रॉपर्टी कार्ड, योर सिटी सर्विस स्केच, ऑल रिमार्क्स, जो डिप्टी रजिस्ट्रार ने आपको डेवलपर सिलेक्ट करने के लिए जो ऑर्डर दी है वो ऑर्डर आएगी। ओके, उसके बाद में लिस्ट ऑफ योर अप्रूव्ड सोसाइटी मेंबर्स, देन उसकी जो डेवलपर की फाइनल कमर्शियल ऑफर थी वो उसमें अनेक्षर। जितनी चीजें आप रिकॉर्ड करना चाहते हो उतनी चीजें आप अनेक्षर ए बी सी डी ई एफ जी एक्स, एक्स भी पूरा पड़ जावे तो ए वन बी वन सी वन डी वन यू कैन अनेक्स ऑल द इम्पोर्टेंट पेजेस। देन यू कैन अनेक्स योर सिटी सर्वे स्केच, ओके, जहां जो नक्शे आ रहे हैं वो अनेक्स करो। आपके एमिनिटीज जो है लिस्ट डिटेल वो आपको अनेक्स करनी है, एंड देन यू हैव टू पे द स्टैम्प ड्यूटी। अभी स्टैम्प ड्यूटी जो है उसका एडजुडिकेशन होता है, अभी ये भी एक टेक्निकल टर्म है। व्हाट इज द एडजुडिकेशन? मींस द डेवलपर हैज टू लॉज द डेवलपमेंट एग्रीमेंट टू द रजिस्ट्रार ऑफ स्टैम्प्स, तो वो गणित करेगा और उसके ऊपर वो डिसाइड करेगा कितनी स्टैम्प ड्यूटी भरनी है, एंड देन डेवलपर विल पे दी स्टैम्प ड्यूटी, और हम लोगों को ये जो स्टैम्प्स रजिस्ट्रार ऑफिस है वहां जाके हमको डॉक्यूमेंट रजिस्टर करना है। अभी कैसा है, गवर्नमेंट ने जो पहले का गवर्नमेंट था वो टाइम एक नियम आ गया कि जो एग्जिस्टिंग एरिया है उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी विल बी ओनली 200 रुपीज, सो इट विल बी अंडर टोटल डिस्काउंट। ओके, और एडिशनल एरिया जो आपको डेवलपर फ्री देता है उसके ऊपर मार्केट रेट से स्टैम्प ड्यूटी जाएगी। तो वो आपको समझो 100 फुट देता है तो 100 फुट मल्टीप्लाइड बाय दी रेडी रेकनर रेट ऑफ योर फ्लैट, तो वो जो वैल्यूएशन आएगा उसके ऊपर जो भी स्टैम्प ड्यूटी आएगी दैट डेवलपर विल पे ऑन योर अकाउंट। ओवर एंड अबव इफ यू परचेज एडिशनल एरिया देन दैट एरिया स्टैम्प ड्यूटी यू हैव टू पे, वो स्टैम्प ड्यूटी जाके हमको वहां भरनी है। मगर एग्जिस्टिंग जो लोग है उसकी स्टैम्प ड्यूटी डिस्काउंटेड होने के लिए एवरी मेंबर ऑफ द सोसाइटी शुड बी प्रेजेंट टू रिकॉर्ड योर डॉक्यूमेंट एंड रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन में कौन कौन चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल डेवलपर, देन योर ऑफिस बेयरर्स, कम से कम 3 से 4 मेंबर आप डिसिग्नेट कर सकते हैं, योर सेक्रेटरी, चेयरमैन, ट्रेजरर, एडिशनल मेंबर फ्रॉम मैनेजिंग कमिटी, या कोई आपका टेक्निकल मेंबर है रीडेवलपमेंट कमिटी वाला, इफ इज लॉयर, इफ इज चार्टर्ड अकाउंटेंट, आर्किटेक्ट, इंजीनियर बाय प्रोफेशन, तो यू कैन इंक्लूड हिम एज अ साइनिंग अथॉरिटी एंड दैट डिसीजन इज टेकन इनटू योर स्पेशल जनरल बॉडी मीटिंग। सो इन एडिशन टू डेवलपर एंड योर ऑफिस बेयरर्स, ईच एंड एवरी सोसाइटी मेंबर, ओके, वो भले बूढ़ा है बीमार है उसको वहां जाके साइन करना है डेवलपमेंट एग्रीमेंट पे। इफ द पर्सन डजंट साइन तो उसका स्टैम्प ड्यूटी डिस्काउंट रेट पे नहीं जाएगा। इफ कोई बीमार है, कोई हॉस्पिटल में, कोई बेड रिडन है, तो यू कैन रिक्वेस्ट द डेप्यूटी रजिस्ट्रार टू कम टू योर एग्जिस्टिंग बिल्डिंग और वहां आके वो वहां उनका फोटो निकाल के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ओके, नाउ दिस इज पर्टेनिंग टू योर एग्जिस्टिंग मेंबर्स और डेवलपमेंट एग्रीमेंट। अभी डेवलपमेंट एग्रीमेंट होने के बाद इंडिविजुअल प्लानिंग बिल्डिंग का हो जाता है, डेवलपर विल सबमिट प्लान्स टू यू। उसके बाद में प्लान जब भी आपके सबमिट होते हैं तो उसमें आपको क्या क्या देखना है, तो इसमें आपको क्या देखना है कि जो एग्रीमेंट में पक्का हो गया है, जो उन्होंने कमिट किया है उस हिसाब से प्लान है कि नहीं। इफ इट इज सेम एज पर योर एग्रीमेंट टर्म्स देन यू इंटरनली अप्रूव द प्लान एंड देन दैट प्लान विल बी सबमिटेड टू म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। पहले जो है जब ये मोदी साहब प्राइम मिनिस्टर हो गए उसके बाद उन्होंने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ही सीरियसली ले लिया, और जब भी अपना नंबर 145-148 रहता था वो अभी 60-70 में आ गया। तो ये जो नक्शे है जो पहले हार्ड कॉपी में सबमिट होते हैं, बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस थी, वो थोड़ी सिंप्लीफाई हो चुकी है। मैं नहीं बोलूंगा एकदम से पूरी सिंप्लीफाई हो चुकी है, बट इट इज मोर सिंप्लीफाइड और ट्रांसपेरेंसी उसमें होगी। इसको बोलते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ईओडी,
इसके अंदर ये सब नक्शे सॉफ्टवेयर में ऑनलाइन सबमिट करने पड़ते हैं, ठीक है, जिसके ऊपर आपकी डिजिटल सिग्नेचर आती है और आपके सेक्रेटरी और चेयरमैन की भी सिग्नेचर वो प्लान पे रहेगी। सो देयर विल बी अ कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी। आपको मालूम होगा डेवलपर क्या प्लान सबमिट कर रहा है, ये तो पहले अपने को कभी मालूम नहीं होता डेवलपर क्या कर रहा है। सो नाउ अंडर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पूरी ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी। ओके, तो अभी ये नक्शे सबमिट होने के बाद यू कैन इवन ट्रैक दैट कि ये सबमिट हो चुका है कि नहीं, उसका प्रपोजल नंबर गिरा है कि नहीं, अभी वो कौन से इंजीनियर के पास है, अभी सब इंजीनियर ने वो अप्रूव किया है या रिजेक्ट किया है। वो रिजेक्ट किया है तो उसका एक डैशबोर्ड है, वो डैशबोर्ड पे पूरा एक प्लान आता है कि ये सबमिटेड है बट इट इज रिजेक्टेड ऑन फॉलोइंग ग्राउंड्स एंड हैंडेड ओवर बैक टू योर आर्किटेक्ट। देन आर्किटेक्ट अगेन रीसबमिट्स द प्लान आफ्टर कंप्लीशन, मींस उन्होंने जो सजेशन दिए हुए हैं वो सजेशन वो चेंज करके वापस प्लान सबमिट करता है। अब सब इंजीनियर अप्रूव करता है तो वो फॉरवर्ड करता है असिस्टेंट इंजीनियर को, तो वो डैशबोर्ड पे आप खुद घर में बैठ के ऑन योर इंडिविजुअल लॉगिन कैन चेक वेयर द प्रपोजल इज। तो कोई डेवलपर आपको ही कांट चीट यू कि नहीं नहीं प्रपोजल हो गया है अभी 7 दिन में नक्शा आएगा। सो घर बैठ के आप डैशबोर्ड पे MCGM साइट पे सिटीजन लॉगिन पे आप जाके देख सकते हो फाइल कहाँ पड़ी हुई है, इज इट रियली अप्रूव्ड या डेवलपर आपको चेंडी लगा रहा है। ओके, तो यू कैन ट्रैक दिस। नाउ अंडर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जब भी प्रपोजल कमिश्नर आपके पास जाएगा, कंसेशन अप्रूव होगा, देन पहला अपने को अप्रूवल मिलता है कॉर्पोरेशन से, इट इज कॉल्ड एज IOD, उसका फुल फॉर्म है इंटीमेशन ऑफ डिसअप्रूवल। नाउ इट लुक्स लाइक नेगेटिव मीनिंग इंटीमेशन ऑफ डिसअप्रूवल, मींस पहले वो ब्रिटिश जमाने का है SRA में, समझो स्लम रिडेवलपमेंट प्लान है, तो इसको IOD के बदले IOA बोलते, इंटीमेशन ऑफ अप्रूवल। तो यू टेक इट पॉजिटिवली, IOD इज इंटीमेशन ऑफ डिसअप्रूवल बट योर प्लान्स आर अप्रूव्ड। हाउएवर यू हैव टू क्वालिफाई फ्यू थिंग्स, कुछ NOCs है वो आपको देनी है, कुछ कंडीशंस कंप्लाई करनी है, उसके बाद में आपको CC मींस कमेंसमेंट सर्टिफिकेट मिल जाए। अभी इसमें क्या होता है कि जब ये IOD आती है तो आपको आपकी जो एग्जिस्टिंग मेंबर्स है उनके एग्रीमेंट्स कंप्लीट करने, दोज एग्रीमेंट्स आर सबमिटेड टू कॉर्पोरेशन, देन योर बिल्डिंग इज टू बी डिमोलिश्ड, देन योर वाटर कनेक्शन इलेक्ट्रिक कनेक्शन दे आर टू बी डिमोलिश्ड, देन योर टैक्सेस आर रिवाइज, LUC जो है वो लैंड अंडर कंस्ट्रक्शन टैक्स वो आएगा, वो आपको भरना है, कुछ पुराने टैक्सेस पेंडिंग है तो वो आपको भरना है। सो ये सब करने के बाद वंस यू कंप्लाई विथ ऑल दीज थिंग्स, ओके, देन हम ये सब सबमिट करेंगे तो अपने को कमेंसमेंट सर्टिफिकेट मिलेगा जिसको CC बोलते हैं, और उसके बाद हम बांधकाम का निर्माण जो है वो चालू कर सकते। उसके पहले एक जो रहेगा वो परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन का एग्रीमेंट, मींस ये जो IOD मिलती है, मींस नक्शे मिलते हैं, अभी रेरा ने थोड़ा चेंज कर दिया है कि CC पहले मिलनी चाहिए, CC के बाद में ही वो रेरा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ये थोड़ा पहले क्या होता था IOD में बिल्डिंग डिमोलिशन का काम होता था, तो nowadays वी कैन टेक पुट द कंडीशन ऑफ डिमोलिशन लेटर ऑन एंड देन हम अपना इंडिविजुअल एग्रीमेंट करेंगे, इंडिविजुअल जिसमें बिल्डर और इंडिविजुअल मेंबर इसके बीच एग्रीमेंट होता है कि एज पर डेवलपमेंट एग्रीमेंट दैट डेवलपर विल गिव इंडिविजुअल मेंबर अ फ्लैट ऑफ सो एंड सो स्क्वायर फीट एरिया विच कंप्राइजेस ऑफ एग्जिस्टिंग एरिया इतना था, फ्री एरिया इतना मिल रहा है, और इफ यू आर परचेसिंग एडिशनल एरिया इतना एरिया है। ओके, उसके सब डिटेल्स आएंगी, दैट इज कॉल्ड एज इंडिविजुअल एग्रीमेंट और परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन एग्रीमेंट। वंस दैट इज साइंड एंड रजिस्टर्ड देन ओनली यू हैव टू गिव पोजेशन टू डेवलपर टू डिमोलिश द बिल्डिंग। ध्यान रखे ये परमानेंट अल्टरनेट अकोमोडेशन का एग्रीमेंट साइन किए बिना डेवलपर को इमारत डिमोलिश करने के लिए देनी नहीं है, कल को कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गया तो वी लैंड अप इनटू ट्रबल। ओके, तो वो होना है। उसके बाद में आ गई CC
commencement certificate. And then we give the commencement notice to corporation and start constructing the building. Building jabhi plinth tak, Marathi mein jala zota mandat, okay, jo ground level hai, tab tak complete hone ke baad we again apply to corporation. Corporation ke engineer aake, they give the further CC or further approval. उसके बाद में सीसी के बाद आगे का बांधकाम करने की मंजूरी मिलती है. वंस द कंस्ट्रक्शन इज कंप्लीटेड द डेवलपर्स आर्किटेक्ट अप्लाई टू कॉर्पोरेशन फॉर ओसी, जिसे ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट बोलते हैं. ओके, ध्यान में रखें, जब तक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन चालू है, जब तक ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट नहीं मिलता, तब तक जो भी फ्लैट हम ओपन मार्केट में बेचेंगे उसके ऊपर जीएसटी लगेगा. मगर ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद डेवलपर यदि कोई फ्लैट बेचता है तो उसके ऊपर जीएसटी लगेगा नहीं. आज के तारीख में जो 5% फ्लैट पे जीएसटी है, तो डेवलपर टेंडेंसी है कि खुद का पैसा डाल के या लोन लेके इमारत कंप्लीट करो, तो उनको जीएसटी पड़ता नहीं है. ओके, तो हमको जो ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट मिलता है, सो दैट इज अनदर टर्म. अभी मेरे ख्याल में और दो तीन चीज है कि एक रेफ्यूज एरिया. अभी ये रेफ्यूज एरिया क्या होता है? तो जनरली रेफ्यूज एरिया इसके लिए है कि जब भी आपकी इमारत 7-7 माले के ऊपर जाती है, हाई राइज बिल्डिंग होती है, तो अपने को कोई एक जगह होनी चाहिए जहां जब भी दुर्भाग्यपूर्ण कभी आग लग जाती है, कोई इमरजेंसी आती है, तो हम वो ओपन, इट इज अ कवर्ड एरिया, मगर सामने खिड़कियां नहीं होती, तो वो जो एरिया है वो एरिया रिफ्यूज एरिया बोला जाता है. तो समझो आग लग गई तो हम जितना जल्दी हो सके अपने घर के नीचे के लेवल पे, या मे बी नियरेस्ट, मेरे घर के ऊपर ही रिफ्यूज एरिया है और वहां आग नहीं है, तो मैं उसके ऊपर दौड़ूंगा और वहां जाऊंगा, और फायर फाइटर्स जो अग्निशमन दल है उसके लोग वहां सीढ़ी लेके अपने को रेस्क्यू करते हैं. सो दैट ओपन एरिया, अनएनक्लोज्ड एरिया बट कवर्ड एरिया इज कॉल्ड एज अ रेफ्यूज. जनरली वो टेक्निकली, मैं अभी बहुत टेक्निकल नहीं जाऊंगा, जनरली 8वें माले पे पहला रिफ्यूज फ्लोर होता है और उसके बाद हर 7वें माले पे, ओके, ये रिफ्यूज फ्लोर आ जाता है. जब ये रिफ्यूज फ्लोर का एरिया कितना होना चाहिए, तो 4% ऑफ द एरिया विच इट इज मीन्स सपोर्टिंग. तो अभी 8वें माले पे है, तो 8वें से समझो 13वें माले पे, तो वो जितना एरिया, तो उसका 4% एरिया रिफ्यूज एरिया अपने को देना पड़ता है, एंड इट इज फ्री ऑफ एफएसआई. और वो एरिया कोई भी डेवलपर उसमें दीवार बांध के बेच नहीं सकता है. बहुत बार ऐसी केसेस हुई है जो फ्रॉडुलेंट डेवलपर्स है, उन्होंने ये रिफ्यूज फ्लोर पे फ्लैट बना के वो बेच दिया है. इट शुड नॉट बी, इट शुड बी ऑब्स्ट्रक्शन फ्री एरिया. तो आपको भी देखना है कि आपका डेवलपर ये कुछ गड़बड़ करता नहीं है ना. अभी मैंने आपको बताया, कार्पेट एरिया एक्सप्लेन किया. बिल्टअप एरिया मींस इंक्लूडिंग ऑल योर एक्सटर्नल एंड इंटरनल वॉल एरिया, ओके, बट विदाउट योर फंजिबल एरिया. प्योर बिल्टअप एरिया में फंजिबल एरिया नहीं आता, सो दैट इज प्योर बिल्टअप एरिया, जो एफएसआई कैलकुलेशन को लिया जाता है. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, मगर जब भी हम पहले फ्लैट खरीदते थे वो टाइम उसको सुपर बिल्टअप, सुपर डुपर बिल्टअप, सेलेबल बिल्टअप बोला जाता था. वो क्या था, आपका जो प्योर कारपेट है उसके ऊपर डेवलपर लोडिंग करता था, मींस 40% लोडिंग, 50% लोडिंग, और कमर्शियल प्रॉपर्टीज पे तो 100% लोडिंग तक जाती थी. मींस मेरा फ्लैट समझो 500 फुट है और उसके ऊपर उसने समझो 50% लोडिंग किया हुआ है, तो 500 मल्टीप्लाइड बाय प्लस 250, तो वो 750 फुट चार्ज करेगा. तो 750 फुट मल्टीप्लाइड बाय मार्केट रेट, ये सेलेबल या सुपर बिल्टअप का गणित होता था. मगर रेरा आने के बाद आजकल पूरी मुंबई में एक स्टैंडर्ड हो गया है, दे आर सेलिंग फ्लैट एट अ रेरा कार्पेट एरिया. तो पहले जो रेट बोले जाते थे उससे अभी रेट ज्यादा बोले जाते, क्यों? क्योंकि फ्लैट अभी सेलेबल एरिया पे नहीं तो रेरा कार्पेट एरिया पे बेचे जाते. तो आपको डेवलपर को पूछना है, ये तेरा रेट सुपर बिल्टअप पे है या रेरा कार्पेट पे है, मुझे रेरा कार्पेट एरिया का रेट बताओ, क्योंकि रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट ये रेरा कार्पेट एरिया पे ही होता है. ओके, फॉर गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स प्योर कार्पेट
ओके, जो अपने घर के अंदर का एरिया है और रेरा कार्पेट में 10% का गणित है, ओके, ओनली फॉर वर्किंग आउट स्टैम्प ड्यूटी। मगर एक्चुअल देखा जाए तो रेरा कार्पेट से 3-4% ज्यादा आपका अपना, सॉरी, प्योर कार्पेट से 3-4% ज्यादा आपका रेरा कार्पेट आना चाहिए, बट फॉर द गवर्नमेंट पर्पज इट इज काउंटेड एट अ 10%। तो आपको वो भी उसको पूछना है, डेवलपर को, कि एक्चुअल रेरा कार्पेट है या 10% बढ़ा के जो गवर्नमेंट का है वो रेरा कार्पेट है। तो दैट यू नीड टू कंफर्म। दूसरी चीज, ये जो आरजी हम प्लॉट में छोड़ते हैं ग्रीन स्पेस, तो वो भी डेवलपर ओपन छोड़ना चाहिए, उसमें गार्डन डेवलप करके देना चाहिए, एंड इट इज अ कॉमन एरिया ऑफ ऑल दी सोसाइटी मेंबर्स। ओके, आई थिंक आई हैव कवर्ड मोस्ट ऑफ दी टेक्निकल थिंग्स विच आर रिक्वायर्ड इन टू रीडेवलपमेंट थिंग। और अभी मैडम ने भी बोला है, शिल्पा मैडम ने, कि ये जो रीडेवलपमेंट स्कीम्स है, अलग अलग रीडेवलपमेंट स्कीम्स, जिसमें थोड़े ज्यादा डिटेल FSI के गणित थोड़े समझाने हैं, क्योंकि तो लोगों को ऐसा लगता है कि समझो गिरगांव में कोई चाल में 150 फुट के सामने 450 फुट दिया है, तो हमको क्यों नहीं उतना 300% या इतना ज्यादा मिलता। सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन योर कार्पेट एरिया। तो आई विल एक्सप्लेन ऑल अदर डिटेल थिंग्स विच आर पेंडिंग, जो आज मैं कवर कर नहीं पाया हूँ, तो वो अगले एपिसोड में हम करेंगे। तो अभी मैं मैडम को हैंड ओवर करता हूँ, और मैडम आप कुछ बोलो, कुछ और चाहिए तो आई कैन एक्सप्लेन, और बाकी sure. सब चीजें हम अलग सेमिनार में, वेबिनार में करेंगे। सो ओवर टू शिल्पा मैडम। थैंक यू। या थैंक यू मुकुंद सर, बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से और एकदम राइट फ्रॉम दी हार्ट आपने इतने अच्छे से ये पूरा रीडेवलपमेंट के जो बेसिक टर्म्स हैं, आई थिंक यू हैव कवर्ड ऑल द टर्म्स in very easy and easy to understand language, means I really highly appreciate, rather than going in technicalities, aapne bahut super sundar tumhi manje ek to journey entire manje starting from the first term to the end of the project khub chhan vatla, and ye desi language hai, jitna desi language mein samjha denge jo apni regular jo boli chali mein words hai, subject hai, wo denge to wo zyada acha hota hai। आणि डेफिनेटली हे जे स्कीम्स आहेत, लाईक 33.5, 33.7, 33.9, हे जे टेक्निकल आहेत स्कीम्स आहेत फॉर रीडेव्हलपमेंट, विल ट्राय टू कव्हर इन अवर नेक्स्ट वेबिनार, अँड इवन दी कन्व्हेन्स, बिकॉज बिफोर गोईंग फॉर दी रीडेव्हलपमेंट वी शुड बी गोईंग फॉर दी कन्व्हेन्स, सो इवन ऑन दी कन्व्हेन्स विल हॅव वन टेक्निकल सेशन अँड देन वन स्पेशल सेशन फॉर दी टेक्निकल थिंग दॅट इज स्कीम्स and the like redevelopment GR also will discuss there, September 2019 GR also will discuss redevelopment and why we should go for the self redevelopment also, so big thank you to you, khup chan bolla tumhi, and just stay tuned, apan ata aplya kade Vasant Rajwade sir ahet, sir namaskar, namaskar, Vasant Rajwade sir, actually he is from one of the societies in Borivali, they have recently done the redevelopment, and he being the committee member, so I thought when we are discussing about the redevelopment and we are trying to understand the basic terms and we are trying to gear the participants, and let's call someone who has already have handled this as a committee member, so if that person shares his experience, that would be a great benefit to all the participants. So now I would request Vasant Rajwade sir to take over, and sir, you can just share your experience and you can guide the members, because today we have almost registration is close to 500, though 200 or 225 people they have joined, but registration is close to 500 almost. And before Vasant Rajwade sir you speak, let me acknowledge the presence of all the chartered accountants. There is one chartered accountant CA Rajiv Jha all the way from Bihar Patna, he is a RERA practitioner. Then CS Lokesh Shah from Gujarat, he has also joined. We have Vandana Doria, we have Vinayak Khambete and other chartered accountants from Pune also, and we also have Ulka Raut, she is my friend, she is my neighbor, she is a corporate trainer, very renowned corporate trainer. So thanks Unka for joining my session. I hope even there would be a value addition or there would be some takeaway for you all. Now over to you Vasant Rajwade sir, just tell us how you have sailed through this redevelopment for your society and try to motivate the members also. Let's create the positivity. Yeah,
let's give the positive touch to the redevelopment. Over to you, Rajwade sir. Yeah, am I audible to all? Sir, yes, you are audible, sir. Yeah, okay. So, namaskar. Hello. Bola, sir. All the members who have joined this webinar, from your talk, I understand that there are so many dignitaries like chartered accountants, architects, etc. So I am a very small person in front of them, and I'll speak in Hindi so that many people understand. As Madam said, I was on the managing committee and the redevelopment committee of Ashwini Cooperative Housing Society, which we got redeveloped. Our project got completed last year. This year, February, we got the first OC, and in December 2019, we got the second OC. In our building, there are total 19 floors. The last floor is the RG deduction, which we got against the cancellation. So, we got a little time. लेकिन हम लोग 1 अप्रैल से हमारे फ्लैट में रहने आ गए। अभी मैं आपके साथ में ये शेयर करता हूँ कि मैं अब मुकुंद सर ने बहुत डिटेल में आप सभी को समझाया है कि रीडेवलपमेंट की प्रोसेस क्या होती है, अलग अलग डॉक्यूमेंट्स क्या होते हैं, तो उसके बारे में मैं जिक्र नहीं करूँगा। सिर्फ इतना ही कहता हूँ कि कोई भी सोसाइटी जब रीडेवलपमेंट का निर्णय कर चुकी है, उनके जनरल बॉडी में रीडेवलपमेंट करने का जो रिजोल्यूशन है वो पास करती है, तो मेरे हिसाब से इट बिकम्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ईच एंड एवरी मेंबर ऑफ द सोसाइटी टू सपोर्ट द रीडेवलपमेंट एक्टिविटी होल हार्टेडली। यानी कि अगर सभी मेंबर्स का, मुझे ये पता है कि रीडेवलपमेंट होने के पहले बहुत चर्चा होती है, कोई लोगों को उसकी जरूरत पड़ती है, कोई लोग कहते हैं कि हमको इसकी कोई जरूरत नहीं है, लेकिन ये सभी चर्चा होने के बाद में जब ये तय किया जाता है कि हमारी सोसाइटी का रीडेवलपमेंट होगा, तो ये परिस्थिति मेरे हिसाब से सभी मेंबरों ने एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए और उसको फिर पूरा सपोर्ट देना चाहिए, तो ही उनके सोसाइटी का बिल्डिंग का रीडेवलपमेंट अच्छी तरह से होगा। अभी इसके लिए क्या है कि रीडेवलपमेंट जो काम है उसमें बहुत सारा काम होता है, जो अभी मुकुंद सर ने बताया, वैसे मेनली दो चीज है कि उसमें अपना जो टेक्निकल डिटेल्स है, जो हमारा टेंडर डॉक्यूमेंट होता है और डेवलपमेंट एग्रीमेंट, ये दोनों डॉक्यूमेंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत क्रिटिकल है सोसाइटी के रीडेवलपमेंट के लिए। हर सोसाइटी की और उनके मेंबर्स की कोई अपेक्षाएं होती है, वो अपेक्षाएं पहले ही तय करके आपको जो अभिप्रेत है कि हमको ये चाहिए एक्स वाई जेड जो भी होगा वो आपको सभी मिलना चाहिए, तो वो उसका रिफ्लेक्शन उस रीडेवलपमेंट एग्रीमेंट में आना चाहिए ताकि कोई चीज छूट ना जावे। और इसीलिए कोई भी सोसाइटी की मैनेजिंग कमेटी जो है उसको मेंबर्स ने फुल सपोर्ट करना जरूरी है। मेरे हिसाब से मैनेजिंग कमेटी के सभी सदस्यों के ऊपर मेंबर्स के सभी सदस्यों का विश्वास होना चाहिए और उनके काम करने के काबिलियत में उनको विश्वास होना चाहिए कि ये हमारी कमेटी है और ये हमारा रीडेवलपमेंट का काम ठीक तरह से निभा के लेके जाएगी। हमारे केस में ऐसा ही हुआ था कि हमारी जो भी कमेटी थी वो रीडेवलपमेंट के शुरुआत से लेकर आखिरी तक वही कमेटी रही, कोई भी सदस्य उसमें से बाहर नहीं गया और नया सदस्य कोई नहीं आया। इसका कारण ये है कि जब हम इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं तो हर एक मेंबर को कोई ना कोई विषय के बारे में जानकारी हो जाती है, और अगर वो मेंबर बीच में छोड़ जाएगा उसके बदले दूसरा मेंबर आएगा तो उसको वो समझ के आगे काम करना बहुत मुश्किल होता है। और मैं ये कहूँगा कि मैनेजिंग कमेटी के लिए ये एक चैलेंज होता है रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट पूरा करना, वो उनकी तरफ से बहुत सारी कोशिश करते हैं। इतना ही है कि जो मैनेजिंग कमेटी के सदस्य हैं उनको हार्ड वर्किंग होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, अलर्ट होना चाहिए और प्रोएक्टिव होना चाहिए।
जो भी आपका रिडेवलपमेंट का काम आपके साइट के ऊपर चल रहा है उसकी आपको ऑन डेली बेसिस जानकारी होनी चाहिए, आपकी विजिट होनी चाहिए साइट के ऊपर जो हम करते थे। और अगर मैनेजिंग कमिटी के सदस्यों के ऊपर काम का बोझ ज्यादा होगा क्योंकि उनको सोसाइटी के दैनंदिन व्यवहार को भी देखना पड़ता है, तो मेरा ये सुझाव है कि जैसे हमने किया था कि वो सोसाइटी एक अलग से रीडेवलपमेंट कमिटी बनाए जिसके अंदर 4 या 5 सदस्य हो और वो सदस्य अलग अलग बैकग्राउंड के हो, लाइक एक इंजीनियर हो, एक लॉयर हो, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉमर्स बैकग्राउंड के हो, एक एडमिनिस्ट्रेशन में स्ट्रांग हो और एक सॉफ्टवेयर की जानकारी रखने वाले हो, तो वो बहुत अच्छा हो जाता है। हमारे यहाँ पे हमने ऐसा ही किया था और मेरा बैकग्राउंड इंजीनियरिंग का होने से जो भी टेक्निकल चीजें होती थी रीडेवलपमेंट के बारे में उसे मैं हैंडल करता था और मेरे कोई साथी जो बैंक में सर्विस करते थे उनको कमर्शियल जानकारी ज्यादा होने से जो कमर्शियल चीजें थी वो सब वो हैंडल करते थे। लेकिन मेरा एक कहना है कि रीडेवलपमेंट कमिटी के लिए जब भी आपके पास बीड्स आ जाएंगे, आप रीडेवलपमेंट करने जाते हो तो टेंडर डॉक्यूमेंट आप देते हो और आपके पास बीड्स आते हैं, तो वो जो बीड्स आते हैं डेवलपर्स के उसका कंपैरेटिव चार्ट बना के उसके से उसमें से अंतिम डेवलपर या बिल्डर का जो सिलेक्शन करना है ये बहुत ही कठिन काम होता है और इसके लिए हर सदस्य को हर चीज का अभ्यास करना पड़ता है। जैसे हमने जब भी हमारे बिल्डर को सिलेक्ट किया था तो उस समय पे हमने जो चीजें ध्यान में रख के हमने की थी वो थी, एक था पहले सबसे पहले आपको मार्केट रिपुटेशन का देखना है कि अपने वो बिल्डर का मार्केट रिपुटेशन क्या है, उसके बाद में उनकी फाइनेंशियल टेक्निकल एबिलिटी क्या है, देन पास्ट रिकॉर्ड ऑफ देयर रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, उन्होंने कितने रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट लिए थे, उसमें से कितने पूरे किए, टाइम पे पूरे किए या नहीं किए, लेट किए थे वगैरह, उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, क्वालिटी ऑफ देयर कंस्ट्रक्शन क्या है, और सबसे इम्पोर्टेंट ये बात है कि कोई बिल्डर जो होते हैं वो बिल्डर उनका जो सोसाइटी के प्रति अप्रोच होता है वो काफी रिजिड होता है। मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन हमारे बीड्स के अंदर भी एक बड़ी कंपनी का नाम आया था, लेकिन उनके जो ऑफिसर हमारे यहाँ पे आए थे वो हर चीज हमको बोलते थे हम ये नहीं करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, मतलब उनका निगेटिव अप्रोच ही हमको पता चला, कोई भी चीज करने के लिए फ्लेक्सिबल अप्रोच नहीं था। तो ये चीज देखना जरूरी है कि आपके बिल्डर का अप्रोच और आपका अप्रोच भी एज ए सोसाइटी फ्लेक्सिबल होना चाहिए, क्योंकि इतने बड़े प्रोजेक्ट में कोई दिक्कतें आती है और वो दिक्कतों को साथ में बैठ के परस्पर विचार विनिमय करके जो बेस्ट होता है उसी के हिसाब से सॉल्यूशन करना पड़ता है। और दूसरी चीज ये है कि ऑनेस्टी एंड रिलायबिलिटी कितनी है बिल्डर की, तो ये सभी चीजों का जिक्र करके हमारे पास में 8 बीड्स आए थे, उसमें से हमारे रीडेवलपमेंट कमिटी ने 5 को शॉर्टलिस्ट किया। इन सब चीजों का आधार लेके 5 में से हमने 3 को शॉर्टलिस्ट किया, 3 में से 2 को किया और 2 में से हमने फिर 1 को शॉर्टलिस्ट किया बिल्डर को, जिनके साथ में हमने फिर डेवलपमेंट एग्रीमेंट साइन किया और हमारा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट उनको दिया। तो जो लोग रीडेवलपमेंट कमिटी में काम करेंगे या मैनेजिंग कमिटी में काम करेंगे उनको ये ध्यान में रखना है कि बाकी सभी मेंबर्स का उनके ऊपर विश्वास होने से उनको बहुत केयरफुल रह के कोई भी ईगोज ना रखते हुए, कोई भी पर्सनल इंटरेस्ट ना रखते हुए सोसाइटी के हित में जो होगा वही करना होगा। और हमने एक डेवलपर फाइनल करने के बाद में फिर हमारा जब काम चालू हो गया तो फिर हम उनके हमारे साइट पे आते थे, साइट विजिट करते थे हर दिन, हमारे हमने 2-2 लोगों की टीम बनाई थी, हम लोग साइट विजिट करते थे, प्रोग्रेस कितना हुआ है करते थे, हमारे डेवलपर्स के साथ हम रेगुलर मीटिंग करते थे कि कब होने वाला है ये, कब होने वाला है ये, एक्टिविटी कब होगी, और हम मिनट्स ऑफ मीटिंग बना के सभी मेंबर्स को सर्कुलेट करते थे। मुझे एक ही कहना है
कि कोई भी सोसाइटी का रीडेवलपमेंट तभी सक्सेसफुल होगा जब उनकी मैनेजिंग कमेटी और रीडेवलपमेंट कमेटी केवल नामधारी सदस्य ना होते हुए कामधारी होंगे तो, वरना कोई कोई लोग सिर्फ कमेटी में होते हैं लेकिन वो कुछ भी काम नहीं करते हैं और दूसरे के काम में कुछ दिक्कतें पैदा करते हैं। उसी प्रकार मेंबर्स को भी ये ध्यान में रखना है कि अगर कमेटी हमने चुन ली है तो उनके साथ में पूरा कोऑपरेशन करना चाहिए, जो भी उनको सपोर्ट लगे देना चाहिए। अगर आप कोई सुझाव नहीं दे सकते तो हरकत नहीं है, लेकिन आप सुझाव के बदले में कम से कम ऑब्स्टेकल्स ना पैदा करें ताकि फिर आपका काम टाइम पे पूरा हो सकता है। इसीलिए मैनेजिंग कमेटी और मेंबर्स, इनकी यूनिटी होना बहुत जरूरी है। इसके बाद में आगे आता है वो डेवलपमेंट एग्रीमेंट। अभी ये डेवलपमेंट एग्रीमेंट ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसका जिक्र हर एक चीज उसमें अंदर अंतर्भाव होना चाहिए। एरिया कितना होगा, कॉर्पस कितना होगा, ये क्या होगा, क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन क्या होगी, मटेरियल क्या यूज होगा, ये सभी चीजें टेक्निकल एज वेल एज एडमिनिस्ट्रेटिव एंड कमर्शियल, उसमें सभी चीजों का अंतर्भाव होना जरूरी है डेवलपमेंट एग्रीमेंट में। जितना हो सके डेवलपमेंट एग्रीमेंट ये कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए और उस हिसाब से एक बार वो होने के बाद में दैट डॉक्यूमेंट इज बाइंडिंग ऑन द बिल्डर एज वेल एज ऑन द सोसाइटी मेंबर्स। तो डेवलपमेंट एग्रीमेंट बनाने के टाइम बहुत केयर लेके स्टडी करके, कोई भी चीज ऐसी ना हो कि जो नामुमकिन है बनने के लिए, तो वो उसका अंतर्भाव उसमें होना नहीं चाहिए, और उस हिसाब से अगर होता है तो वो अच्छा होता है। और दूसरी चीज ये है कि आपके डेवलपर्स और आपकी कमिटी, इनके अंदर जो रिलेशंस है वो काफी मिले जुले और अच्छे होने चाहिए। गिव एंड टेक का उसमें ये होना चाहिए, रिजिड स्टांस लेके किसी का कोई आगे काम नहीं बढ़ता है, और ये चीज हमने ध्यान में रखी थी। अगर हमको कोई दिक्कत आती थी तो हम हमारे बिल्डर को बोलते हैं चलो हम मिलते हैं और फिर एक साथ में उसको करके सॉर्ट आउट कर देंगे हम। तो इस हिसाब से आपको सभी को यही ध्यान में रखना पड़ेगा कि कोई भी काम होता है तो इसमें दो पार्टी है, एक है सोसाइटी और उसकी कमिटी और दूसरा है बिल्डर। तो दोनों का अगर आपस में तालमेल अच्छा होगा तो उसका नतीजा भी अच्छा होता है और रिजल्ट भी अच्छा होता है। अभी इसके बाद में We had some issues like हमने कहा कि redevelopment करने के समय हमारे इसमें ऐसा लिखा गया था कि in the event of any additional TDR or FSI available due to change in government policies, the same will be automatically become part of society retained FSI and the benefit of its construction will be shared in the ratio of 55% to society and 45% to developer. Now, ये चीज है, इसमें गलती से ये आ गई थी development agreement में और इसमें एक flaw था, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि 45% developer को और 55% society के members को आपल्याला थोडेसे एक चार क्वेश्चन्स पण घ्यायचे आहेत सरांकडून, गोडबोले सरांकडून, तर थोडस आपण हे लवकर हे करूया का? हाँ फिनिश करतो, लवकर करतो। तर तो इसमें मैं ये कहना चाहूंगा कि मैनेजिंग कमिटी का रोल काफी इम्पोर्टेंट होता है इसमें और उन्होंने हर चीज की ये लेना जरूरी है। और मैं कहूंगा कि रीडेवलपमेंट में अगर ज्यादा से ज्यादा मेंबर शरीक हो और अपनी मैनेजिंग कमेटी के जो सदस्य हैं उनको कोऑपरेट करें तो आपका प्रोजेक्ट काफी सक्सेसफुल हो सकता है। विश यू ऑल द बेस्ट एंड थैंक यू वेरी मच। थैंक यू राजवाडे सर, खूप छान माहिती दिली आणि तुम्ही बेसिकली यू स्पोक अबाउट कंसेंट, कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन बिटवीन द कमिटी, देन यू टॉक्ड अबाउट द फ्लेक्सिबिलिटी, वी शुड नॉट बी रिजिड, वी शुड दैट ट्रस्ट फैक्टर शुड बी देयर बिटवीन द मेंबर्स एंड द कमिटी मेंबर्स, देयर शुड नॉट बी ईगोस, सो दोस ईगोस वी शुड लेट गो
ओके सो इट्स लाइक सबको साथ में आके बिकॉज इट कोऑपरेटिव सोसाइटी और कोऑपरेटिव सोसाइटी का हम लोग रीडेवलपमेंट करने दैट मींस दैट कोऑपरेशन एक कणा है त्याचा सो दैट कोऑपरेशन हैज टू बी देयर राइट थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग योर सक्सेस स्टोरी सर नाउ आई विल मूव टू मुकुंद गोडबोले सर आर्किटेक्ट ही हैज गॉट हिज ओन पीएमसी एक्चुअली मुकुंद गोडबोले मुकादम एंड एसोसिएट सो गोडबोले सर मुकुंद सर तुम्ही आहेत ना लाइन वर मुकुंद सर मुकुंद सर मुकुंद गोड बोले सर यस मैडम नमस्कार सर आपल्याकडे एक तीन चार क्वेश्चन आलेले आहेत ईमेल वरती कारण आपले रजिस्ट्रेशन फॉर्म मध्ये किंवा त्या लिंक मध्ये वी मेंशन क्वेश्चन यू प्लीज सेंड द ईमेल सो ओनली फोर क्वेश्चन विल टेक स्मॉल स्मॉल वन क्वेश्चन इज व्हाट इज द प्रोसेस टू बाय टीडीआर When we say ki TDR, we have to buy from the open market. So, what is the process in nutshell, if you can tell? And what is the rate of TDR? How it is being determined? The process is simple. जैसा अपन कोई जमीन मार्केट से लेते हैं, वैसे ही एग्रीमेंट करना है तो जो भी डेवलपर या ओनर है जिनके पास डीआरसी है डेवलपमेंट राइट सर्टिफिकेट तो वो सर्टिफिकेट हम खरीदते हैं ठीक है सो वी जस्ट पे हिम मनी परचेज दैट सर्टिफिकेट and register the document. Generally, cost of the TDR is as per the ready reckoner rate. वो जो जहाँ से समझो घाटकोपर से TDR generate हुआ है, तो उसकी कीमत घाटकोपर के land rate के नजदीक रहेगी. आजकल क्या है government ने भी अभी देना शुरू किया है, तो थोड़ा सा भाव कम हो गया उसका. अभी self redevelopment में नए GR में government will only sell the TDR at a discounted price. तो आपको बाहर जाके वो खरीदने की जरूरत नहीं है कॉर्पोरेशन में ही पैसा भर के लाइक अ प्रीमियम एफएसआई यू कैन परचेज द टीडीआर अच्छा ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट पागड़ी सिस्टम कि पागड़ी सिस्टम में हमको रीडेवलपमेंट कैसे करना है और हम लोग उसका ओनर कैसे बन सकते हैं सी पागड़ी सिस्टम में भी जो भी टेनेंट होते हैं सो अंडर टेनेंट प्रोटेक्टेड एक्ट दे आर प्रोटेक्टेड टेनेंट इसलिए जैसे मैंने बोला कि कोई गिरगांव में बहुत ज्यादा पगड़ी की चाल्स है तो जिसमें टेनेंट्स है सो दे ऑल आर प्रोटेक्टेड टेनेंट सो अंडर 33(7) रीडेवलपमेंट स्कीम वो टेनेंट को जो है वो ओनरशिप राइट मिलता है और उनके समझो 100-200 फुट की समझो पुरानी चाल की खोली होगी तो 300 फुट मिनिमम उनको मिलेगा अधिकार एंड देन दे विल बी ओनरशिप फ्लैट ओनर्स एंड शेयर होल्डर ऑफ अ न्यूली प्रपोज्ड कोऑपरेटिव सोसाइटी अभी सेम चीज सबब में भी समझो पागड़ी की बिल्डिंग है तो 33(7)(a) इज द स्कीम और 33(7)(b) भी स्कीम है जो कॉम्बिनेशन में हम कर सकते हैं क्योंकि कुछ कुछ सोसाइटीज है जिसमें सोसाइटी है शेयर होल्डर्स है मगर कुछ ओपन स्पेस में पुराने लोग हटमेंट्स थे तो उनकी भी एक चाल है तो एक चॉल भी है सोसाइटी भी है तो कंबाइंड रीडेवलप हो सकती है और जो चॉल में टेनेंट है पगड़ी वाले ओके मंथली टेनेंट वाले वो भी ओनर उनके फ्लैट के बन सकते हैं ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज 9 मीटर रोड आहे सो हाउ मच टीडीआर कैन बी लोडेड इफ द रोड विड्थ इज 9 मीटर मैंने अभी वो टेबल दिखाया जो टेबल नंबर 12 × DCPR 2014 सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन द विड्थ तो 9 मीटर से 12 मीटर में रोड है तो सबब में अलग है सिटी में अलग है तो जस्ट रेफर दैट टेबल 12 तो उसमें पूरा दिखाया गया ओके
Okay, last question is like there is one society, they have got a very small plot and there is a road setback. So no developer is coming forward. So they say how we can go for the, whether redevelopment is possible or we have to go for the self-redevelopment. Okay, ये redevelopment possible है कि नहीं, ये कागज देख के अपन समझ सकते हैं, क्योंकि कभी कभी प्लॉट छोटा है और अभी रोड वाइडनिंग में जगह जा रही है, तो देर विल बी हार्डशिप इन डिजाइनिंग। मगर जब भी हार्डशिप आती है डिजाइनिंग में तो ओपन स्पेस कंसेशन मिलते हैं, नैरो प्लॉट है समझो तो कॉर्पोरेशन से अपने को वो कंसेशन मिल जाते हैं। मगर इनके लिए इफ द डेवलपर इज नॉट कमिंग, मे बी ड्यू टू हार्डशिप इन डिजाइनिंग और उनमें प्रॉफिट कम है, इसीलिए समझो प्रॉफिट कम है इसीलिए कोई डेवलपर नहीं आता, तो सेल्फ रीडेवलपमेंट इज द बेस्ट ऑप्शन। और अभी क्या हार्डशिप है, कितनी प्लॉट की विड्थ लेंथ है, तो वो डिटेल कागज देखेंगे तो पता चलेगा। मगर ऐसा नहीं होगा कि वो प्लॉट डेवलप ही नहीं हो सकता है, इफ इट इज रियल टफ सिचुएशन तो वो आजू बाजू वाले जो प्लॉट है उनके साथ मर्ज करके ज्वाइंट रीडेवलपमेंट कर सकते, ज्वाइंट रीडेवलपमेंट इज पॉसिबल, मर्जर ऑफ प्लॉट एंड देन रीडेवलपमेंट ऑफ कंबाइंड प्लॉट। ओके ओके सर, सो वी हैव टेकन व्हाटएवर क्वेश्चंस वी हैव रिसीव्ड एंड एनीवे वी आर गोइंग टू कंडक्ट अ वेबिनार ऑन द रीडेवलपमेंट सेल्फ रीडेवलपमेंट एंड दी स्कीम, सो दैट टाइम ऑल्सो व्यूअर्स कैन आस्क एज मेनी क्वेश्चंस एज दे वांट एंड दिस पर्टिकुलर वेबिनार वी हैव रिकॉर्डेड इट सो दैट विल बी अपलोडेड ऑन माय चैनल दैट इज सरकार विश्व चैनल, सो ऑल द पार्टिसिपेंट्स दे कैन व्यू दिस रिकॉर्डेड प्रोग्राम ऑल्सो एंड इफ दे हैव गॉट एनी क्वेश्चंस दे कैन स्टिल सेंड इट टू अस एंड we will forward it to sir also. And sir, since yours is a PMC, so if you want to say something about Godbole Mukadam and Associates about your PMC, that would be great. Yeah, please. Thank you, madam. Basically, हमारी जो company है Godbole Mukadam and Associates, जिसमें मैं मुकुंद गोडबोले एक partner हूँ, मेरे जो partner है जितेंद्र मुकादम साहब, ये मेरे classmate है college के, and we have experience of around 29 years, और ये हम रीडेवलपमेंट में बहुत ज्यादा काम करते हैं। और मुकादम साहब जो है, जितेंद्र मुकादम साहब, इनकी एक्सपर्टीज जो है ये बेसिकली डिजाइनिंग एंड रूल्स की है। जैसे कि हमारा जो काम का एरिया है मुंबई और ठाणे, तो दोनों कॉरपोरेशन में जो नियम आते हैं और डिजाइनिंग स्किल्स है, सो ही इज कॉन्सेंट्रेटिंग मोर ऑन दैट एंड आई एम कॉन्सेंट्रेटिंग मोर ऑन माई पीएमसी स्किल्स, सो मीटिंग सोसाइटी मेंबर्स एंड एवरीथिंग। अभी हमारी जो कंपनी है इसकी वेबसाइट है www.godbolemukadam.com। ओके, अभी जैसे शिल्पा मैडम ने, उनकी वेबसाइट पे आप जाएंगे तो आप देखेंगे इट इज लाइक अ विकिपीडिया। ये जो कोऑपरेटिव सेक्टर है उसके बारे में आर्किटेक्चरल नियम, सीए के नियम, टैक्सिंग के नियम, हर एक इंफॉर्मेशन उनके वेबसाइट पे अवेलेबल है। वैसे हम भी कोशिश थोड़ी बहुत करते हैं, उनकी इतनी इन्फॉर्मेशन हमारे वेबसाइट पे नहीं है, मगर हमारी जो वेबसाइट है godbolemukadam.com, ये वेबसाइट पे रीडेवलपमेंट का एक अलग चैप्टर है, जिसमें रीडेवलपमेंट थ्रू डेवलपर और सेल्फ रीडेवलपमेंट, ऐसे दो चैप्टर है जिसमें बहुत सारे जो इम्पोर्टेंट नियम है वो नियम है। मेरे जो यूट्यूब चैनल है हमारा गोडबोले मुकादम, आप मुकुंद गोडबोले सर्च डालेंगे यूट्यूब पे भी मेरे बहुत सारे वीडियोज है अलग अलग सब्जेक्ट पे, रीडेवलपमेंट, सेल्फ रीडेवलपमेंट, तो वो आप देख सकते हैं। वो वेबसाइट पे उसकी लिंक्स है और वेबसाइट में ये जो 79A के नियम है या और जितने भी गवर्नमेंट के जो इम्पोर्टेंट GR है वो भी उसके ऊपर अपलोड किए। यू कैन सी आवर FB पेज, फेसबुक पे भी आप गोडबोले मुकादम एंड एसोसिएट जा सकते हैं। यू कैन सी योर वेबसाइट एंड यू कैन रिकॉर्ड माई मोबाइल नंबर, you can directly send queries also, I am answering them. You can write down my mobile number, Mukund Godbole, aur mera mobile number hai 9322272016. I will repeat 9322272016. और वेबसाइट है www.godbolemukadam.com। मैं वापस शिल्पा मैडम दूंगा, क्योंकि उनमें जो ये जज्बा है कि ये नॉलेज है, लोग क्या करते हैं
जो अपने पास जो नॉलेज है वो खुद के पास रख देते हैं और लोगों को वो शेयर नहीं करते और हर एक नॉलेज का पैसा लेते। मगर मैं मानता हूँ, मैं भी और इवन शिल्पा मैडम और भी ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजर्स है जो सोशल वर्क में है ये फील्ड में, वो नॉलेज बांटते हैं, क्योंकि हम लोग ये मानते हैं कि जितना नॉलेज बांटो उतना बढ़ता है। Right. So we are believing into sharing knowledge, right. And that is the main motto of Shilpa madam and her organization. So I wish good luck. और वो ऐसे ही अच्छे अच्छे सेमिनार और नॉलेज सेमिनार लेके आए और हमारी जो भी मदद लगे, we are always ready for it. Thank you, madam. सर डेफिनेटली अपन बड़े सेमिनार अपन वी आर गोइंग टू अरेंज नॉट ओनली ड्यूरिंग द लॉकडाउन बट इवन आफ्टर द लॉकडाउन आई एम प्लानिंग टू कंटिन्यू विद दिस वेबिनार सीरीज एंड हूएवर हैज पार्टिसिपेटेड और रजिस्टर्ड बिकॉज एज आई सेड एज पर द रजिस्ट्रेशन लिस्ट अवेलेबल ऑन द जूम दिस थिंग माय लॉगिन देयर आर मोर देन आई मीन क्लोज टू 500 रजिस्ट्रेशन सो ऑलरेडी आई हैव गॉट द डेटा और द ईमेल आईडी So whenever new webinar we are coming out with, so all the we'll get back to you and we'll email you and then you can simply register for the next webinar. And I hope everybody, because we are getting the chats and the messages saying that it was a wonderful presentation, especially sir, tumhala khup lokancha he aalela ki tumhi simple ani khup sadhya bhashet ani khup sundar pane he kelela ahe presentation dilela ahe. So thank you tumcha evda mhanje precious टाइम तुम्ही किंवा तुमच्या बिझी शेड्यूल मधून तुम्ही आमच्या वेबिनार साठी वेळ दिला सो थँक्यू सो मच आणि वसंत राजवाडे सर यांना पण मी थँक्यू म्हणते कारण सक्सेस स्टोरी शेअर करणं पण मला वाटलं खूप महत्वाचं आहे टू क्रिएट दी पॉझिटिव्हिटी अँड बिफोर लिव्हिंग लेट्स होप की ह्या कोरोना मधून आपण सगळे सुखरूप बाहेर येऊ विल बी सेफली आउट ऑफ दिस कोरोना पॅन्डेमिक अँड सबके लिए प्रार्थना करते हैं की जो हमारे डॉक्टर्स नर्सेस वार्ड बॉयज हैं पुलिस ऑफिसर्स हैं अपने ड्राइवर्स सफाई कामगार पैरामेडिकल स्टाफ हैं या एसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर हैं वो सबको श्री स्वामी समर्थ वो सबको ये सब चीजों से ये पैंडेमिक से हम सबको सुखरूप बाहर निकाले थैंक यू एंड आई थैंक ऑल द पार्टिसिपेंट्स ऑल द चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑल द एडवोकेट्स एंड ऑल द कमिटी मेंबर्स एंड ऑल द मेंबर्स फॉर बीइंग प्रेजेंट एंड फॉर अटेंडिंग दिस सेमिनार थैंक यू स्टे होम Stay safe. Thanks a lot. Thank you, sir. Thanks. We'll meet.